अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? वेलकम सलाम मैम। आज हम लोगों का MIS का लास्ट सेशन है। कोर्स हमारा ऑलरेडी कवर्ड है, लेकिन जो हमारी एकेडमिक एक्टिविटीज़ कुछ रह गई हैं, स्पेशली फॉर सेशनल मार्क्स, उसके लिए हम आज यहाँ पर गैदर हुए हैं। आपकी प्रेजेंटेशंस मुझे मिल चुकी हैं, जिन लोगों ने टाइमली सबमिट किया, वेरी गुड। कुछ लोगों ने काफ़ी लेट सबमिट किया, लेकिन शैताज बेटा आप मौजूद हैं? शैताज आपने अभी सबमिट किया है, अभी आधा घंटा पहले तक तो मैं देख रही थी, LMS आपकी सबमिशन नहीं थी। ये 11th आर पर आपने बेटा क्यों सबमिट किया है? दरअसल मैम पहले ये बंद था, वो जो प्रेजेंटेशन बिजनेस प्लान था वो सबमिट नहीं हो रहा था। इसलिए नहीं हो रहा था क्योंकि मैंने डेडलाइन 2-3 दफा एक्सटेंड की है। टाइम जो मैंने दिया था उस टाइमिंग पे बहुत सारे लोगों ने सबमिट किया था, लेकिन जो नहीं सबमिट कर चुके थे उनकी वजह से मैं बार बार आगे तो बढ़ा रही थी, लेकिन अब इस वक्त ये कौन सा टाइम है, ये तो बहुत गलत टाइम है बेटा सबमिट करने के। मैं पहले मैंने देखा था वो हो ही नहीं रहा था, नहीं था, मैंने दो दो दिन 3 दिन पहले देखा था। अब मुझे बताएं आपकी रिकॉर्डेड प्रेजेंटेशन है? नहीं मैम, रिकॉर्डेड भी नहीं, आप लाइव देना चाहते हैं? हाँ जी मैम। ठीक है, लाइव आपके पास 2 मिनट है, 2 मिनट में अपने आइडिया को आप समराइज करें। यहाँ पे स्क्रीन मैंने शेयर की हुई है। ठीक है मैम। Should I start मैम? जी बिल्कुल स्टार्ट करें। जी I have a business idea of rental boards where the tourists come in Gwadar, Balochistan, and they rent their boats and they can have the opportunity of renting boats. And this model... In this model, I have thought that the already existing boards, the renting boards will be available for renting the tourists in the business. So I don't need to buy new ones. Objectives of these boards are that the land will be given on the lease, a house board will be created, slowly increase your income each year by increasing the number of renting boats, and achieve a customer retention rate ranging from 50% from 2 to 3 years. By increasing boats, we will gain a better, higher profits each year. Ma'am, next slide. The lake will provide the rental boats to the families and middle ages who come to Gwadar for tourism purposes. So their cost will be less, they will not be highly costly, because in my business model they will be getting rental boats, not the boats they will don't have to buy it for some or their vacations. Next slide ma'am. I've thought of 3 ways to make my business successful. First one, I will have good maintenance of boats and various activities and services to encourage and afflict families, like web advertising and agents, tourist agents, cooperation with tourism agents to facilitate me, and they will get a little discount. These are my marketing strategies.
So it will help me in successing my business model. And annual prices to increase my boards services. And my markets, there will be three categories of age group. New couples from 21 to 39 years of age without children are looking for escape to love and as high energy activities. Older couples, 40 years and older, who come and get relief from their retirement activities. And families, for families, I will arrange the boats. Marketing strategies will be travel agents with whom I will cooperate and give them discounts and commissions for bringing the customers to me, to my services. And website marketing. And website, I will create a website regarding my business. And there I will promote my business by providing ads on travel related websites and Google AdWords textbooks. I will sponsor my ads to Google AdWords, search engine optimization, and etc. Thank you, ma'am. First of all, please can you explain why you have selected the boats for rental service? There can be any other transportation service or vehicle also, but your focus mainly is on boats. Why is that so? Because, ma'am, as I am residing in a coastal area and there are no such services, and I'm from Gawadar, so Gawadar is making, there is a CFAC and it's progressing. It will help my business as well, and in near future tourism is also increasing. Therefore, I have chosen this. Okay, and what resources will be required for setting up this type of business? Pardon, ma'am, sorry. What resources will be required? For example, let's suppose, from where will you purchase the boats to be rented? No, ma'am. I will not purchase the boats. Sorry, there are already existing boats in our areas where people are like transportation service from Gawadar to Iran. They provide transportation services, so I can rent those boats from them and provide my services. If you are taking the boats on rent, then why people will utilize your rental service? For example, I need a boat on rent. No, then ma'am. There are no any rental services available here. I will ask them and make my own service and provide them better service by giving them commissions. So there will be a manage proper business. आप कह रहे हैं कि आपका बिजनेस ये है कि आप बोट्स रेंट पर देंगे, लोग आपसे बोट ले सकते हैं। अभी आपने ये कस्टमर्स बताए ना कि आपकी टारगेट कस्टमर्स ये सारे लोग आपसे बोट के लिए जी। तो आपके पास ये बोट कहाँ से आएंगे? मैम, मैंने कहा these boats are always already available, but for other services, दूसरे services के लिए available हैं। तो मैं क्या करूँगा कि उनको एक अपना business यानी के बनाऊँगा कि उनसे वो rent पर ले सकूँ। उनसे rent पर लूँगा जब भी available। बहुत सारे boats हैं, सारे तो एक ही time काम नहीं करेंगे ना। किसी से rent पे लेंगे जो भी available होंगे।
वही तो मैं बात कह रही हूँ, तो जब आप किसी से मैं कह रेंट रहा पे लेंगे। मैं आपको समझा रहा हूँ ना, जैसे कि अफिलियट मार्केटिंग आप समझते हैं मैम। यस मैम, तो अफिलियट मार्केटिंग में क्या होता है कि हम दूसरों की सर्विसेज, दूसरों के प्रोडक्ट को सेल करके कमीशन निकालते हैं। तो मैं इसी तरीके से उनको, यानी के उनके बोर्ड्स को रेंट पर ले रहा हूँ। उनके पास कोई सर्विस नहीं है, उनके पास लोग तो नहीं जा सकते डायरेक्टली, क्योंकि वो तो दूसरी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। थैंक यू मैम। और किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है? शैताज जी, चले ठीक है। थैंक यू शैताज। थैंक यू मैम। अच्छा, ये तो शैताज हो गए। इसके अलावा चार स्टूडेंट्स हैं, एक नवाजिश, एक सदाकत, एक तंजील और एक हसन सादिक। ये चार स्टूडेंट्स, इनकी प्रेजेंटेशन मुझे मिल नहीं सकी है क्योंकि इनका या तो रिक्वेस्ट का इशू है, एक्सेस डिनाइड है। जब मैं इनके लिंक को क्लिक करती हूँ तो मुझे एक्सेस नहीं मिलता, या तो ये रीज़न है, या वहाँ पर जाकर देखती हूँ तो वहाँ पर कोई फाइल प्रेजेंटेशन की मौजूद नहीं। तो ये चार स्टूडेंट्स, इनकी प्रेजेंटेशन की फाइल्स कहाँ हैं? अभी शेयर कर सकते हैं मुझसे? हसन साबिर, तंसील, सदाकत और नवाजिश। मैंने जी मैम, जी गूगल ड्राइव पे अपलोड किया, सबमिट भी कर दिया। आपने मुझे लिंक भेजा है नवाजिश, गूगल ड्राइव पे अपलोड करके आपने मुझे लिंक भेजा है, लेकिन वो जब लिंक मैं खोलती हूँ तो मुझे एक्सेस नहीं है आपके लिंक पे। आपको ईमेल आई होगी? ईमेल नहीं आई है मैम। देखें, मैं चेक करता हूँ मैम। ये आपकी फाइल में खोल रही हूँ, तंजील की बात कर रही हूँ इस वक्त। जी मैडम, मेरा वाला भी चेक कर ले इधर। ये देखिए, मैं यहाँ पर इसको क्लिक करती हूँ। तो ये देखिए, मुझे रिक्वेस्ट एक्सेस नहीं है मुझे। तो बेटा पहले आपको चेक करना चाहिए था, ये सही है। हसन सादिक बेटा, आपने सबमिट जो किया है, आपने जो मुझे लिंक भेजा है, वो तो माय ड्राइव का भेज दिया है। वो तो मुझे मेरी ड्राइव खोल कर दे रहा है। हर किसी का दो लिंक होते हैं, एक लिंक होता है माय ड्राइव पे। आपने तो मुझे वो लिंक भेज दिया जिससे मेरी अपनी ड्राइव ही खुल रही है। मैम जी, असल में वो प्रेजेंटेशन मैंने बनाई है प्रिजी पर। किस पे प्रिज बनाई थी? प्रिजी पर। मैं समझ नहीं पा रही मैम, मैंने जो बनाई है वो प्रिजी पर बनाई है, प्रिजी वेबसाइट जो किस पे भी बनाई है, लेकिन वो मुझे कैसे मिलेगी, मुझे ये समझ में। वो आपको मैं या तो एसएस दूंगा अकाउंट का, आप वहां चेक कर लें प्रिजी का, या अगर आप अभी अपनी स्क्रीन शेयर करें तो आप अभी प्रेजेंटेशन दे दें। अभी तो मुश्किल है, अभी तो मेरा लैपटॉप में चार्ज भी नहीं है, अभी टाइम लगेगा। तो फिर ये तो टाइम निकल चुका है। मेरी भी मैं ये तो सबमिशन आपकी इनवैलिड हो गई ना। पहले मैं हसन सादिक से बात कर लूं, एक मिनट। कहां है सबमिशन? एक मिनट, मुझे आपका नाम नजर आया। ये देखें, मैं आपकी वर्ड फाइल खोल रही हूं। ये आपने मुझे लिंक भेजा है, ये लिंक जिसमें माय ड्राइव आखिर में लिखा होता है, ये गूगल ड्राइव का लिंक होता है। हर किसी की अपनी खुलती है। ये मैं खोलूंगी तो मेरे पास मेरी ड्राइव खुल जाएगी, आप खोलेंगे तो आपके पास आपकी ड्राइव खुल जाएगी। ये लिंक गलत होता है, ये लिंक शेयर करने के लिए नहीं होता है। मैं प्रेजेंटेशन लगा लूंगा मैम, मुझे 5-10 मिनट दे देना। तो उसका फिर उसके बाद ठीक है, क्वेश्चन आंसर सेशन आपका रह जाएगा। ठीक है, आप 5-10 मिनट ले लें क्योंकि आप लाइव भी नहीं दे रहे हैं, बस ठीक है। और बाकी कौन है? नवाजिश की बात हो रही थी। नाम नजर आया तो मुझे बताइएगा। नवाजिश, ये आपकी वर्ड फाइल है बेटा, नवाजिश अली। इसमें मैं क्लिक करती हूँ, अब आ गई आपकी। ठीक है, तो अब ये मैंने तो जाहिर देखी नहीं है, तो अब मुझे लाइव सुननी पड़ेगी थोड़ी सी। बाकी आप मुझे बता दें ब्रीफली कि क्या है आपका बिजनेस। मैम ये ऑनलाइन ड्राई फ्रूट डिलीवरी के बारे में है। ऑनलाइन फूड डिलीवरी? तो बेटा मुझे बस ठीक है, मैं आपकी प्रेजेंटेशन बाद में सुन लूंगी क्योंकि मुझे टाइम से मिली नहीं है। मुझे आप सिर्फ ये बता देंगे, जब आप ऑनलाइन फूड सर्विस कर रहे हैं तो फिर
इसका क्या फायदा है क्योंकि फूड पांडा की सर्विस हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है मैम. ऑनलाइन ड्राई फ्रूट्स है मैम. ऑनलाइन ड्राई फ्रूट्स तो ma'am. ये बहुत सारे बच्चों ने ऑनलाइन ड्राई फ्रूट्स का आइडिया दिया. क्यों ऑनलाइन ड्राई फ्रूट्स? क्यों ड्राई फ्रूट्स? क्योंकि मैम गिलगित में मतलब ये बहुत ज्यादा होते हैं तो मतलब ये एक्सप्लोर नहीं हुए मैम, तो इसीलिए मैंने सोचा था कि क्योंकि मैंने ये जो वो जैसे ये मैंने स्टार्ट भी किए मैम, तो यहाँ आई बी ए में मतलब सारे बंदों को मैं कहाँ पे लेके आता हूँ और उनको भेजता हूँ. ठीक है तो अब जाहिर है कि मैं डिटेल में देखती तो मैं आपसे कोई क्वेश्चन तैयार करती. बहरहाल मैं देखती हूँ आपने क्या क्या मेंशन किया इसमें. कौन है आपके सप्लायर्स? कौन से? अभी तो फिलहाल तो मैं खुद ही कर लेता हूँ, कर रहा हूँ मैम. बाद में ये मतलब आप ड्राई फ्रूट क्या खुद करते हैं अपने पास ग्रो करते हैं? मैम हमारे अपने भी होते हैं मैम, और जो दूसरे जो ऑर्चर्ड्स ओनर्स होते हैं मैम उनसे भी हम लेते हैं. ठीक है. वेबसाइट बनाई आपने? शायद अभी बनाई नहीं है, बन जाएगी मैम. तो कब तक बनेगी? तो टाइम खत्म हो चुका. अभी तो मैम फिलहाल स्टडी में, अगर स्टडी से फारिग हो गए तो ये कर लेंगे मैम. MIS की क्या इम्प्लीमेंटेशन है इसकी? इसमें ये है कि मैम हमने ये कोई ऐप बनाएंगे, उसमें ये होगा कि जो ऑर्डर्स आएंगे मैम उन ऑर्डर का रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली सेव होगा, और हमें ये पता चलेगा कि मतलब कितने मतलब हमारे कौन से प्रोडक्ट बिक रहे हैं और कौन से प्रोडक्ट मतलब जो नॉन प्रॉफिटेबल है, तो वो ऑटोमेटिकली वो डेटा में बताएगा, और उसके बाद जो कस्टमर फीडबैक होता है मैम वो भी उसमें हो जाएगा. तो ऑर्डर सेव करने के लिए आप कौन सा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करेंगे? वो मैम वो वेबसाइट वाले कर लेंगे मैम, वो जो सीएस डिपार्टमेंट में है. तो फिर आप क्या करेंगे? मैं तो मैम ये बिजनेस रन कर लूंगा मैम. जब ये हो जाएगा तो आप रन कर लेंगे. अभी फिलहाल आपको अगर जस्टिफाई करना है कि हाँ ये बिजनेस सर्वाइवल है इसका, तो मुझे कैसे पता चलेगा? सर्वाइवल तो है मैम, क्योंकि मतलब ये बेसिक नीड्स है मतलब अभी वो तो बहुत सारे. आपके पास एविडेंस क्या है इस बात पर? एविडेंस ये है कि मैंने पर्सनली यहाँ पे एक्सपीरियंस किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझसे ले रहे हैं, तो बहुत सारे लोगों के नीड्स है, तो इसीलिए ये सोच के मैंने ये बनाया मैम. ठीक है चलें. थैंक यू. जी और सदाकत हैं, तंजील हैं और हसन सादिक से भी मेरी बात हो गई. इनका मेरे पास अभी तक प्रेजेंटेशन ओपन नहीं हुई. बाकी जिनकी प्रेजेंटेशन सबमिट हो चुकी हैं उनसे मैं बारी बारी अब क्वेश्चन करना शुरू करूँ. ठीक है. फर्स्ट ऑफ ऑल शकील. शकील आर यू अवेलेबल? मेरा चेक कर लेना. कौन है बेटा? चेक कर ले. सदाकत. एक्सेस दिया बेटा आपने मुझे? मैं एक्सेस लगाया ही नहीं उसके ऊपर, लेकिन आपकी मेरे पास खुल तो नहीं रही थी. शैताज के नाम शकील. देखें एक्सेस नहीं है मेरे पास. मैं लेकिन एक्सेस तो लगा ही नहीं है. बस तो बेटा ये अब आपका अपना मसला है, इसको आप देखिएगा. मेरे पास नहीं खुल रही है. तो फिर कैसे सबमिट करें मैं? आपके पास ईमेल आई होगी, उसको ग्रांट एक्सेस करें तो मैं देखती हूँ फिर. एक्सक्यूज मी मैम. जी मैम वो अभी आपने ईमेल का कहा तो मैं स्पैम मेल में गया था, आपकी मेल स्पैम में पड़ी है मैम, वो देखा नहीं था इसलिए. ठीक है. एक्सेस लिंक ऑन कर दिए शायद, चेक कर लें अगर हो तो. जब तक मैं खोल रही हूँ थोड़ा ब्रीफ एक मिनट का आप थोड़ा हम इंट्रोडक्शन दें अपने प्रोजेक्ट के बारे में.
मैं दूं मैम जी? मैम मेरा जो बिजनेस है वो करंट सिचुएशन के हिसाब से है कि मतलब हम एक ऐसी ऑनलाइन सर्विस स्टार्ट करेंगे जिसमें मेडिकल सप्लाइज वगैरह होगी और इसका हमने नाम रखा था ई क्लिनिक। तो मतलब जो मेडिकल सप्लाइज और बीमारियों के हिसाब से जो लोग हॉस्पिटल वगैरह नहीं जा सकते हैं वो डायरेक्ट ऑनलाइन डिलीवरी कर सकते हैं और हमारे पास डॉक्टर्स की टीम भी मौजूद होगी जो हमारे जो क्लाइंट्स हैं उनके लिए काम भी करेंगे, उनको असिस्टेंस भी गाइड करेंगे और अगर नीड हो तो वो डायरेक्ट उनके घर पे भी जा सकते हैं। तो ये बिजनेस प्लान था। बेटा ये कौन से फॉर्मेट की फाइल है? डब्ल्यू वेब एम की जो भी मुझे भेज रहा है वो मेरे पास सही से रन नहीं होती। चले मैं यहाँ ऑनलाइन चला लूँगा। स्वागत है and I'm going to begin the business plan assigned to me in assignment MIS. So the name of our business plan of the stationery your company is 10 the store stationery. We believe in a slogan and we go for the chain of business works at his branch is at Karachi in Lahore and Islamabad. Okay. The executive summary. Executive summary is on the crack page. Crack page. We are dealing with all kinds of quality activities, both through physical and online business activities. We are dealing with the problem treatment of our business plan. A lot of people have a problem while accessing the goods, services, and merchandise easily. We can sort of any way out to tackle such handicaps. As far as domain of business is concerned, it is also in the dire need of solutions to. Such problems. Okay, we are trying to handle such problems. Okay, most specifically during exam, when students have a very hectic schedule and they need the material for exams without being physically go to the store or market. So what would they do? So all businesses trying to solve this problem. The general power solution for businesses to provide accessories regarding stationery, provide or services at the same time. I mean, online. This is the solution to the problem students or any other society member or people are facing. Providing services 24/7 home delivery is the most significant part of our business. One of the key to success, we are having the following key to success. Making new customers at earliest, using all time quality products. Quality is not taken for granted in our business. Quality is not taken for granted in our business. Bonuses and packages for loyal customers. Promoting local economy is our foremost and the top most priority. Jobs and opportunities for our and the poor around are eligible and means we are quite meritorious. A strong coordination among staff at our store using innovative ideas and in possible way to enlarge the existing business with job environment for the employees. Okay, our mission statement is the mission of our organization is to provide our services to hang up check in every doable way, in every possible way. Just log into our website, go through each and every article there, select your choice, choose bonus if any, like 70% off, 30% off, buy one, get what you like, if any bonus. Next and then the next moment, you're on one with your doorstep. Here is the management team, like board of directors, management advisors, etc. This is just assumed and just for sake of information and for the business plan. Here products you're dealing in the stores, office and school stationery, sports stationery like the football, etc. The list is given. Okay. The market analysis, how we will target our customer and what are the demand of the customer. We are sharing chain of stores in the big city of the country. Some is given in the chart below. It shows the targeted customer, the revenue generated per month, and the demand of the customers. Again, like office, school, cricket, football, graph is given. It is quite clear from the graph. The ratio of school is quite high in the general. The ratio of football, the cricket, sports is quite high in the teens and the extra. And the ratio of office, office is high in the old people. The implementation of MIS in our business administration, we use MIS for the management of our organization, office automation, transportation tracking, customer compliance and compliance and suggestion portal, staff attendance, and the data analysis. And the data analysis. Okay, these are the things we have used. We use MIS for. We can all explain here. Office
बेटा ये जो आप बता रहे हैं कि आप इन सारी चीजों के लिए MIS डेवलप करेंगे, तो इनमें से आपने डेमोंस्ट्रेशन किसकी दी? प्रोजेक्ट में आपने इंप्लीमेंट कोई की है कोई चीज? इसमें ये अजम्पशन बेस्ड है, सब अजम्पशन बेस्ड है, कुछ आपने इंप्लीमेंट नहीं किया। स्टाफ अटेंडेंस, स्टाफ की अटेंडेंस, ये क्यों, कौन लोग होंगे जिनके आप अटेंडेंस ले रहे होंगे? का मतलब एम्प्लॉइज होंगे ना, वो जिस तरह बायोमेट्रिक वो के थ्रू कौन होंगे आपके एम्प्लॉइज? वही तो, मतलब आप ऑनलाइन स्टेशनरी सेल करते हैं ना? नहीं तो मतलब ऑनलाइन होंगे, लेकिन वो स्टोर पे भी तो कुछ बंदे होंगे ना जो सप्लाई करते होंगे, या शिपिंग के लिए कुछ बंदे होंगे ना। तो उनका आपने डिस्कशन की नहीं आपको? तो मतलब वो स्टाफ में आते हैं हमारे स्टाफ लोग, वही लोग होंगे। ठीक है, अच्छा चलें, आप जब MIS डेवलप करने की तरफ जाएंगे तो सबसे पहले कौन सा MIS डेवलप होना जरूरी है? इसमें ये 6 MIS आप बता रहे हैं कि आपका इरादा है कि अपने प्लान को आप इन 6 MIS के साथ इंप्लीमेंट करेंगे, इनमें सबसे पहला आप कौन सा इंप्लीमेंट करेंगे और क्यों? हम सबसे पहले डेटा के ऊपर काम करेंगे, सर्वे करेंगे कि वेदर हमारा जो ये बिजनेस है ये ग्रो करेगा, सर्वाइव कर लेगा कि नहीं। तो ये आप करेंगे, मतलब प्लान बनाने के बाद आप सर्वे दोबारा करेंगे? ये प्लान बना रहे हैं इसका मतलब है आप ये साबित कर चुके हैं ना कि सर्वाइव करेगा? अगर ये सब एनालिसिस करने के बाद आपको पता चला कि सर्वाइव नहीं करेगा, तो इसका मतलब ये प्लान फिर क्यों बनाया आपने? चलें कोई और क्वेश्चन पूछेगा सादत से? नो मैम। ओके थैंक यू सदाकर। चलिए अब हम स्टार्ट से आ सकते हैं। सबसे पहले जो मेरे पास लिस्ट लिखी हुई है उसमें शकील, अवेलेबल है? नहीं है, चलो ठीक है। सेकंड नंबर पर वो अवेलेबल नहीं है। ओके हमजा, हमजा भी अवेलेबल नहीं है? यस मैम। ओके हमजा अवेलेबल है? यस मैम। आर्कफ्लिक्स, अच्छी आपकी प्रेजेंटेशन है, वेरी गुड। थोड़ी सी मैं चलाकर दिखाती हूँ सबको, फिर हम क्वेश्चन डाल सकते हैं। यस मैम। अच्छा तंजील अमान की भी आ गई है, ठीक है। Like change, but you need to embrace change if the alternative is disaster. Elon Musk. I am Hamza Ali, student of Sakhar IBA University, studying in BBA 4. This is my final project of MIS. Basically, we were given a project to find the solution of a problem keeping in view management information system. So I have found the problem that while using Netflix, Pakistani people are having two problems. The first one is that
It is too much costly to watch movies, series, serials, documentaries, and many other things on Netflix. Is content. Your religious family shorts, podcasts, documentaries, and many other content will be available on Park. Okay, Hamza. Yes, ma'am. Your idea is wonderful. Your presentation is also very good. But you haven't mentioned anything about that. From where will you get such type of content? Where will you get TV shows, movies, family shows? Ma'am, I have mentioned that firstly, we will hire the tech geeks. And secondly, we will make contracts with the studios and the directors and producers. But our mission will be to have contract based on our assumption that the quality will be assured and the content will always be meeting with the religious and the social boundaries of Pakistan. So you will develop your personal content to be shared on your Pakistan? Yes, ma'am. We will partner with the studios and similar things. Okay, so general TV shows and dramas, all those things will not be available on your service. Ma'am, no any general dramas. We will create our own content. Then from where will you get such type of content? That's a huge challenge. How will you be able to maintain quality and how this type of work will survive? Madam, Netflix has also started like that. Actually, they had made their own content and slowly and gradually they succeeded. But, it is a long-term project. It cannot be succeeded within few years. It will take a lot of time. Okay. Yes, ma'am. Okay, because we are going to create the content. Okay. So actually, my major question was actually about the content licensing and such type of issues. But you are saying that we will create our own content. Yes, ma'am. And licensing, we have just added it for our revenue stream. But, like, for example, you are saying that you will not by yourself make the content. You will make the deals with other studios. Then how studios you are also claiming here that the price will be lower as compared to the other sources. How will you manage low price when you have pay the studios as well? Yes, ma'am. Ma'am, the problem is that Netflix is usually charges in dollars, and dollars are, when converted to Pakistani rupees, are much expensive. So our idea is that earlier we will have to bear some expenses, like we will try to break even our all costs within 5 years. Later on, then we will try to, and till then we will be having achieved the economies of scale. That's why it will work like that. Okay, very good, ma'am. Wonderful presentation, very good work. Thank you, ma'am. I have mentioned in business plan, madam, that it will take a lot of time. Like, it is a long-term project. Okay, but that's fine. I agree with you that it can be a long-term project, but the business plan is meant to, justify your survival. When you are, keeping everything on the future that we'll see what happens, then such type of business plan is not considered a very strong one. In your business plan, you have to justify that the business is going to be survived. So this thing you can improve in future. Yeah. Otherwise, your plan is very good and your work is very good. It's not a criticism. It's a sort of suggestion that you cannot just say that we'll see what happens in the future. Yes, the plan should be written in such a way that the reader has the idea that this is the business and the writer knows how to conduct this type of business. Fine, madam, but our motivation was Netflix, so we thought very good. I like your idea very good, very much. Any other one who wants to ask any question from Hamza? May raise hand. Okay, thank you so much, Hamza. Thank you. JazakAllah. Now the next person in my list is Zainul Abidin. Is he available? Yes, ma'am.
You're available, Zainul Abidin. Hello, everyone. In the name of online dating service. Okay, that's a Bukhari dairy service. Is it an existing service or it's your proposition? No, ma'am. Abhi tak to filhal exist nahi ki to isliye. Okay. Zainul Abidin, how this dairy service is connected to MIS? Can you explain briefly? Yes, ma'am. People give order to food panda like this, na? जिस तरह मतलब एक फूड पांडा को ऑर्डर दिए जाते हैं कि मतलब कि ये चीजें हमारे घर तक पहुंचा दें. So my question is that will you be connected with food panda or you have such type of your own app? नहीं मैम, ये मेरी अपनी ही ऐप होगी जिसमें लोग सिर्फ डेयरी के ही प्रोडक्ट्स को डिमांड कर सकेंगे मैम. ओके ओके. डेयरी इज सच अ सेंसिटिव सॉर्ट ऑफ प्रोडक्ट वेयर बिकॉज डेयरी प्रोडक्ट्स कैन वेयर आउट वेरी इजीली. सो डू यू हैव एनी स्टडी ऑन दैट हाउ दिस प्रोडक्ट विल बी यू नो हाउ द हेल्थ एंड हाइजीन फीचर्स विल बी इंश्योर्ड? जी मैम, उसके लिए हमारे पास मतलब के लिए बैटरी वगैरह में पहले तो हम टेस्ट करवा के एक डेयरी सिलेक्ट करेंगे ना. ओके, हैव यू मेंशनड दिस इन योर प्लान? नो मैम, बस ये मेंशन किया है कि मतलब एक प्रोडक्ट जो डेयरी होगी, जो मतलब जहाँ से हम ये चीजें उठाएंगे वो हम एक जगह पे सिलेक्ट कर लेंगे और वहीं से भी हमारे मतलब एक जो राइडर होगा वो चीज उठा के लोगों के घरों तक पहुंचाएगा. ओके, सो इन फ्यूचर माय सजेशन इज दैट इन वैसे तो दिस थिंग अप्लाइज ऑन ईच टाइप ऑफ प्रोडक्ट बट इन केस ऑफ डेयरी प्रोडक्ट्स the health concern and the freshness concern is much higher as compared to any other product. So you must mention something in the plan to convince your reader that you will provide quality of service in such aspect. Okay, good work. Anyone wants to ask any question from Mr. Zainul Abidin? No one? Okay, thank you, Zen. Thank you, ma'am. Now, Shujaat Hussain. Shujaat Hussain, are you available? Okay. Yes, ma'am. Hello, everyone. This is Shujaat Safi, and just I am present on the topic of this morning. Okay, Shujaat, just can you please, although you have mentioned it in your presentation, but can you summarize your business process so that I can understand as a layman that what you are doing in this business? सबसे मेन चीज़ हमारे मैम जो जितने भी टूरिस्ट आते हैं या लोग होते हैं जो कि विलेज एक्सपीरियंस या जो विलेज के ब्यूटी को एक्सप्लोर करना चाहें उनको हम जो है एक विलेज टूर देंगे मैम. उनमें एक या दो दिन का हम जो है उनको विलेज एक्सपीरियंस देंगे, वहाँ पे रहने का इंतज़ाम भी बनाएंगे. और शुरू में हम दो चीज़ें कर रहे हैं, बेसिक एक्टिविटीज टू कर रहे हैं कि विलेज टूर ट्रेडिशनल किचन में एक फूड सेशन होगी और एक चीज़ होगी बोन फायर होगी, नाइट म्यूजिक होगी. ये तीन चीज़ स्टार्ट में कर रहे हैं और फ्यूचर में चले इंक्रीज होगा एक्टिविटीज और विलेज भी एक्सपेंड हो जाएंगे. सो विच विलेज आर यू टारगेटिंग? फॉर एग्जांपल आई एम योर कस्टमर, वेयर विल यू प्लान दिस ट्रिप फॉर मी? अभी स्टार्ट में मैंने सोचा है मैम सिर्फ दो विलेज करें जो कि गिलगित बल्तिस्तान में वाकई मैम हड़ंगुस एंड पड़ंगुस.
Have you mentioned these two villages in your business plan? Yes, we mentioned it. Yeah. Okay. And how much charges, for example, name one village, one of them? Village ka mein? Yes. Village ka charge to nahi hoga na mein, wahan pe hum... No, no, please give me the name of any one village which you are interested in. Harangus, ma'am. Okay, whatever this village name is. How much will you charge from your customer for this trip planning? Each person. Ji, kitne bole beta aapne? Ma'am, tarvan 10,000, ma'am. In 10,000, you will charge 10,000 from me, and you will, you know, give me a trip of 2 days, two night stays, bonfire and eating and accommodation and everything. No, ma'am. I will do with basic three activities, but they will rest in the restaurants by then on. और ये प्राइस में रिकवर कहाँ से कर रहा हूँ मैं, तो अगला सवाल आपसे ये पूछने वाली थी कि ये प्राइस फिर आपकी रिकवर कहाँ से होगी। तो आप तो मुझे 10,000 बता रहे हो, 10,000 में आप नाइट स्टे भी दे रहे होगे, 10,000 में आप बॉनफायर भी करा रहे हो, 10,000 में आप खाने पीने का भी बंदोबस्त कर रहे हैं, तो फिर ये रिकवर कहाँ से करेंगे? आपको तो मुझे लग रहा है खर्चा ज्यादा हो जाएगा। नहीं, मैं विलेज में इतना ज्यादा नहीं होने में, इसमें कवर हो जाएगा। ठीक है, चलें। और कोई क्वेश्चन पूछना चाहेंगे इनसे? शुजात हुसैन जी, मैम क्वेश्चन नहीं है, वो प्रेजेंटेशन मैंने लिंक शेयर कर दी। जी, बिल्कुल देख ली। क्वेश्चन इनसे कोई पूछना चाहे, अच्छे क्वेश्चन पूछने पे भी मार्क मिल सकते हैं। हो सकता है आपकी इतनी प्रेजेंटेशन इतनी अच्छी ना हो, लेकिन आप क्वेश्चन अच्छा पूछ लें तो मैं उस पे थोड़ा कंसीडर कर लूंगा आपको। ठीक है, थैंक यू शिजाब जी। थैंक यू मैम। ओके, हसन सादिक की प्रेजेंटेशन खोल कर देखते हैं। ये प्ले कर दूं उसको? यस मैम, कर दें। अस्सलाम वालेकुम, आई एम हसन सादिक। टुडे आई विल डिस्कस अबाउट बिजनेस प्लान विद यू गाइस, लेट्स मूव फॉरवर्ड। एंड दिस इज माय बिजनेस प्लान। सो द फर्स्ट वन इज इट्स अ टाइप ऑफ मैग्नेटिक लूप ट्रेन, एंड दिस इज माय एग्जीक्यूटिव समरी। It's a concept for very high speed, fixed quality, intercity service transportation. For example, we will travel in like vacuum, like tube seal, and we can travel from one place to another easily in a speedy way. So investors from all over, the investors from all over the world. So as it is simple to provide, estimated 3.1 million people will be benefited. Main problem is to solve the time wasted problem, to minimize the cost and also save the time of people. We want to minimize the cost for the people and also the customers. For example, if you travel with the train, normal train, it will take 2.5 hours in California. And if you travel with a magnetic loop train, it will take only 35 minutes. So moreover, it will revolutionize the transport industry because we will install solar panels that will be installed on all the stations. So the cost will be minimized and also useful for climate protection. So less carbon combustion and less pollution. And this is a mission statement: reinvent transportation to eliminate the barriers of distance and time. And next one is company description. Actually, we want to serve the community and we want to solve the problem of the real world implications. So the problem is the time wasted of all the people, the business, the leaders, and all over the global community. So solution is that a tube-like transport system that will travel with the help of magnetic field with less cost and less energy. It's my team photographing. This is my customer, target customers. Mostly businessmen, people, leaders of the world and global community are targeted by our product because they want to save their time, they were really hurry, and they want to reach their destination in the most hurry way. So that's why we are targeting them.
So title is about the description of the product. It will be a tube-like seal vacuum type of capsule that will be traveled with the help of magnetic fields. Underground station will be provided, and with the help of underground system, there will be no interaction of any other nature. Solution advantage. We are talking about the high-speed rail, for example, train. It is expensive and also slow. If you talk about the magnetic loop, it is safer, it is faster, it is lower cost, it is more convenient and more adaptable and more sustainable to the environment, Mother Nature. So location. Now we are planning to start our project in California, USA, employs at least 3,000 to 4,000. Organization. This is some type of infographic I want to share with you guys. At the, you can see the pie chart. The pie chart, the green one is for the magnetic loop, how it can save energy and cost. And the same one is the red one is for the other mode of transport. And they have a small contribution to the wastage of reducing of energy. So in 2020, and we just pitch our ideas to all the investors and all the people across the world and the global community to attract their attention. In 2021, we just give them a small description of our product. For example, the pink one is for magnetic loop train. It will reduce the cost. And blue one is for the car industry, car transportation. And yellow one is for the train transportation. And the red one is for the airplane transportation. So it will, it has higher cost than the magnetic loop. So the, actually, we are going with the blue ocean strategy. And what is blue ocean strategy? Is that when you you conquer the other products that are not available easily in market, because you are the role bearer of this product. So we are the blue ocean strategy. So it will take time for competitor to move compete with us in the more competitive market. As you can see on the screen, this is the prototype of our product. Competitor analysis. This is a revenue model. For example, the profit and expenses. Actually, we are targeting customers on the depends upon the their travel traveling record and their per kilometer charges. There are different categories for like a business community, middle class economy, and a lower economy. So we have different plans and different type of strategies to counter this revenue model. So it's about. This is a product plan. It's a type of like, you can see our vision of futuristic transportation system, magnetically levitating ports. There will be automatically automated system that will travel underground. There will be no like distortion in the underground system because everything will be smooth way. And these are featured as sustainable. We are just building a solar panels, so there will be less cost and less energy wasted. And the install now less energy wasted. Okay, so fully recyclable artificial drainage will be used in this management software. For example, you are targeting customers on the basis of artificial drainage. Robotics will be installed in all the stations. For example, we need a software, an ERP software that can efficiently utilize the, all the data analytics and big data. For example, per customer want to track their location of the high magnetic loop train. So they need a software, so we can just provide them a iPhone user and Android user. So in this way, they can catch up their train, and also they can sort details and prices and different classes of the train. So it will be a more comforting and more entertaining way of targeting a customer. And we need a backup software like Android developer, internet connection and network specialist, so that they can better cope with the customers and their queries and their, if you need a virtual assistant, so that they can set in their office and this technological, they can solve the problems of the customers. And fair traveling, there will be no distortion, for example, there will be free of free movement. There is a financial partnership, 50% partnership. Magnetic loop requires $1,000 for area. Okay, Hassan Sadiq, why are you targeting USA for such type of problem solving? Don't you see any problem in Pakistan or in Gilgit or in Sakhar?
I'm actually, I'm targeting the people that are rich in nature. They spend money. Like in Pakistani people, they are not so, they're more open to spending money. Like the Western, like European are spending money, like American. So, and actually in Pakistan, the average income of person is 10,000, whereas compared to USA, it's 1 lakh. So that's why I'm targeting California. Because making such type of claims is easy, but if you are installing and initiating any service in California or USA or any other developed country, then you will face such type of competition as well. And how will you make sure your survival? You will not be the first service who is giving this type of transportation service. So wasn't it a good idea to start it in Pakistan, where such type of services are already not available? I will start in Pakistan in next 5 to 10 years. But that's why I choose America. So actually, this presentation is all about making bigger claims and never doing anything, never actually practically implementing anything. Is that so? Actually, ma'am, I was just making a business plan. So how to attract the business people to your idea to pitch. So that's why I'm just making a bigger claim so that I can attract my investor. Okay, but don't you think that who are you trying to attract? You're trying to attract your immediate audience, and your immediate audience belongs to Pakistan. Okay, ma'am, your presentation, technically your presentation is good, but my concern is still there that I would be even more happy if you would have presented any practical idea, anything that can be practically implemented. But okay, good attempt. Okay. And the other concern is that it's way too longer. These things could be presented in less than 5 minutes in a very good way. Any other one who wants to ask any question from Hasan Sadiq? Okay, thank you, Hasan Sadiq. Good presentation, good attempt. And a unique way of presentation. That's really a credit. Ma'am? Yes? A question hai se. Ji. Ma'am, inhone kaha hai ki wo dollar mein kamane ke liye, kyunki wahan log zyada kharch karte hain, to wo dollar mein kamane ke liye wahan investment kar rahe hain, to ye investment ke liye इन्हें पैसे डॉलर में ही चाहिए, अभी इनके पास रुपीज में है तो इनके पास ज्यादा पैसे होने चाहिए, तो इन्वेस्टमेंट के लिए इन्होंने क्या सोचा हुआ है कि कहां से करेंगे? गुड क्वेश्चन, थैंक यू सिमरन, वेरी गुड. सुमेरा मैम. यस मैम, वेरी गुड क्वेश्चन सुमेरा अली. सो द माय रिस्पांस इज दैट इट्स अ टाइप ऑफ, डू यू नो अबाउट द नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर? You for example, it's a type of organization. Like when you have something, idea that will create impact in society, so you just move toward them and just sit with them. They will give you suggestion and they will also support you to bring that idea into a product. So I will need support from investor. For example, there is a different type of incubation centers in all over the world, maybe in Pakistan, maybe in USA. So I'm not saying that I will invest all my money in this product. I will make a collaborative system for all the people. Okay, so wo aap keh rahe hain ki aapka idea unhe batayenge, wo sirf aapko investor jo honge wo aap pe invest karenge aapke idea par. To aapke idea mein aisa kya unique cheez hai ki wo investor jo hai wo aapke hi idea ke upar kaam karenge? Okay, now the first problem is global climate issue, as you know, already know about the climatic change. So it's a full of solar integrated system. So why would not people invest in product? When you give a comparison, how they can reduce their cost and also reduce their time. So that's all. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you, Sumera. Excellent questions. And very good, Hasan Sadiq. Thank you, both of you. Okay, now the next presenter on my list is Simran. Simran, are you available?
Simran is not available, I think. Yes, ma'am. Yes, ma'am, I'm available. Okay. So, just in 1 to 2 minutes, can you briefly describe your idea? Yes, ma'am, sure. Ma'am, my business idea is to run a food truck in Karachi. And the advantage of this is that... Why in Karachi? Ma'am, the reason is that we are taking advantage of the mobility of food truck. We can deliver food at the different places. Karachi, there are, ma'am, two specific reasons. One, it has a large, diverse population, which includes lower, middle, and upper middle class in higher quantity. So we are going to attract them. The second thing, ma'am, the distance in Karachi between offices and the residents are even larger. And due to this, we are going to target those people who have only lunch during their office hour. So they can't go back to their home and grab the lunch. And even so, they want to find food in locality. And ma'am, Karachi is a commercial place. The food street is most growing in Karachi. That's why. For the same reason, I think that in Karachi, we have a huge competition and there is less chance of survival as compared to if you start such type of service in city like Sakhar, where these things are not available and the customer is more attracted to any new service. So that was my perspective was about. Okay, one thing else that you mentioned in your presentation, that you are very concerned about the hygiene and the quality of food and the freshness, yes, and things like that. But nowhere in your supply chain have you mentioned that there will be a quality check also. Ma'am, actually in business plan, I have written those things, but here I have, maybe I have just briefly described it, that the kitchen team will be responsible for the supply as when they will receive the raw material. It is their duty to check them and to maintain the freshness. And as ma'am, we are taking supplies from the local market, so it will be fresh as we are not... हम बहुत ज्यादा स्टोर नहीं कर रहे फूड को तो उसके कंटेमिनेट नहीं होगा एंड वी विल हैव फ्रेश सप्लाईज. ओके, स्टोर तो आप नहीं कर रहे बट यही है कि हां व्हेन यू आर यू नो परचेजिंग फ्रॉम मीट फ्रॉम आउटसाइड और फ्रूट्स फ्रॉम आउटसाइड और वेजिटेबल्स देन देयर इज अ चांस दैट दीस थिंग्स आर नॉट अप टू द मार्क, दे आर नॉट हाइजीनिक और दे हैव सम क्वालिटी कंसर्न. सो this discussion must be here in supply chain also. You have discussed in your presentation and I'm sure that you will have mentioned this thing in your plan also. Yes, but sir. This thing should be discussed in the supply chain also. Okay, ma'am. Okay, and any other one who wants to ask any question from Simran? When you are, Simran, one other question is that you are talking about online ordering service. Huh? When you have a mobile sort of business, then why, and you are, you know, am I right? This will be a mobile sort of business. Huh? No, ma'am. We will deliver, we will serve food in physical, in personal. In person, but where this store will be located, where this organization will be located? Ma'am, there's just a food truck, so it will rotate on different plants and we will schedule our rotating, we will develop our rotating schedule. Okay. Simran? Yes, Sumaira, please go ahead. मैम शायद इनका आइडिया ये है कि जिस तरह मैंने एक फिल्म में भी देखा था कि एक बस के अंदर उनका अलग पूरा एक किचन होता है. Exactly. और फिर वो ऐसे लोकेशंस पे जाते हैं, हाँ ऐसे लोकेशंस पे जाते हैं जहाँ पे रश होगी, जैसे बीच पे लोग आते हैं वहाँ पे. सिमरन ऐसा ही है आपका आइडिया? सिमरन ऐसा ही है ना मैम, ये है आइडिया. शायद आपने थोड़ा वो मिसअंडरस्टैंड किया, लेकिन यही कहा है कि फूड ट्रक होगी जो कि मतलब नहीं, मिसअंडरस्टैंडिंग किया, मैं वही फूड ट्रक पे आ गई. मैं यही जानना चाह रही थी कि ट्रक है बेटा, जब ट्रक है और आप फिजिकली वही अवेलेबल है, जाहिर है कि फूड ट्रक तो तभी
ये परचेज करने का मेरे पास अपॉर्चुनिटी तभी होगी ना जब मैं उस ट्रक के नजदीक हूँ. यहाँ पर ये ऑनलाइन आपको जस्टिफाइड लग रही है कि ऑनलाइन ऑर्डर और ऑनलाइन पेमेंट? ये जो है ना मैंने ऑनलाइन नहीं बताया मैम, हमने क्या किया है जो हमारी फूड ट्रक है ना, अगर आप बिजनेस प्लान पढ़े ना तो उसमें सारे लिखो. ये हमने एप्लीकेशन एमएस कैसे किए कि हम जो फूड ट्रक होगी ना उसपे ऑर्डर्स जो होंगे ना वो कियोस्क स्क्रीन के जरिए होंगे, वो फूड ट्रक पे के बाहर माउंटेड होगी और वहीं पे कस्टमर ऑर्डर देगा और जो बंदा सर्विस विंडो पे बैठा होगा उसके पास डिवाइस होगी एंड्रॉइड जो कनेक्ट होगी कियोस्क से और वो वहीं से ऑर्डर मैनेज करता जाएगा. ये था बेसिक आइडिया हमारा. ओके तो मतलब पेमेंट ऑनलाइन की जरूरत नहीं, कैश पेमेंट नहीं मैम, वो कार्ड से कर सकते हैं, दोनों ऑप्शंस होंगे क्योंकि मैंने अभी कियोस्क पे कुछ काम किया था तो वहां पे ये आ रहा था कि ऐसी कियोस्क डिवाइसेस हैं जो तीनों ऑप्शन अवेलेबल कर रही हैं कि आप कार्ड से पेमेंट करें, इवन ई कार्ड जो इजी पैसा से पेमेंट कर सकते हैं या फिर कैश से. ओके वेरी गुड सिमरन, वेरी गुड, एक्सीलेंट, योर वर्क इज फैंटास्टिक. Okay, the next person, the next candidate on my list is Mohammed Sharif. Mohammed Sharif, are you available? Yes, ma'am. Okay. Can you just repeat your business idea? I'm still a bit confused about the idea. Can you, I'm giving you the opportunity to explain it again. Ma'am, our business is a trekking facility company. We will making the trekking facility company. And the purpose of this company what is to facilitate the... What do you mean by trekking facility? It's mean that to facilitate the customers, to secure the life of customers, to providing the tracking systems. Tracking systems of their bags and the tracking system of gates of the universities, buses, as well as tracking system for the soldiers. Can you explain and, what a tracking system is? General, in general sense, do you know what is a tracking system? A system which based on the MIS and this system, like we have the system in IBA gate, like a tracking system. If we enter the gates, then alarm rings. That's mean that it's working on the MIS based and which securing the people and students. Okay, so in what way it will secure the student or a campus or someone? Actually, the purpose of my business is that, you know, the many of the students have lost their bags in front of the libraries and bags have holding the very expensive gadgets like laptops and their necessary documents. And our tracking system will work on the basis of the alarming as well as if the other one who is not holder of the bags, then this tracking system cannot give them the bags because it based on the senses and it judges on the owner on basis of the senses and owner can just hold the bags and the other one cannot. See, for example, I'm your customer, yes, ma'am. And your business established. Now, when I come to you, what will you give me? How? What will I pay to you? And what will you give to me against that payment? What will be your actual product? What will you be selling? Ma'am, our actual product is tracking systems. The customer, if customer need the tracking system or bags, we will provide their bags. If they need the tracking system, so you are selling bags with tracking system? Yes, ma'am. Your product is the actual purpose is just not bags. Our actual purpose is just providing them tracking system. And this tracking system is always attached with the bags. And for example, that is attached with my bag. I purchased a chip from you and I connected that chip with my bag. Now, yes, ma'am. How will I come to know that where my bag is?
you just mem one of the device you can hold that if you on the button of device then the bags can alarming as a very sensitive so what device will be sound there? And what device will be used to identify the alarm or whatever? If you can ma'am just track with your mobile phones and the devices just means you are selling a chip that will be connected with my cell phone, is that so? Yes ma'am. So this description must be there in your business plan, because your after reading your plan and after listening to your presentation, many questions arise in mind. So this thing should not be there. When someone listens to you, to your presentation, then it must be presented in this way that questions are answered. So ma'am, actually ma'am, time was so short, that's why my business plan is so long and long term. Okay. Business plan, and it should be described in very long, we take very long period of time to describe and to satisfy the audience. Okay, thank you Muhammad Sharif. Anyone wants to ask any question for Muhammad Sharif? It's a nice idea. It's really would be a wonderful service if implemented, but in terms of writing business plan and presenting, some improvements are required. Okay, thank you Muhammad Sharif. Thank you, ma'am. Now, Ikra. Ikra, are you available? Yeah. Okay, Ikra. Your business is all about shoes, branded shoes. Is that so? How this shoe business is associated with MIS? Yes, ma'am. Isme kya hoga ki hum log isme jo iski arrangement hogi, management hogi, supply chain function hoga. Employee management और HRM के जो वर्क होंगे वो उसमें हम MIS का यूज करेंगे, लेकिन अगर देखा जाए तो मोस्टली ये बिजनेस हार्ड में है, लेकिन हमने जो है इसके साथ साथ ऑनलाइन भी ये करने का सोचा, मतलब ऑनलाइन भी हम लोग ऑर्डर्स लेंगे, तो इस वजह से इस फील्ड में हम लोग MIS को यूज करेंगे. ऑनलाइन आप ऑर्डर ले रही होंगी, इस वजह से आप फिलहाल इसको सोच रही हैं कि इट्स एन MIS बेस्ड बिजनेस. ओके, व्हाट शूज विल यू बी सेलिंग? विल यू बी प्रोड्यूसिंग द शूज? Or you will be selling someone else's shoes? Yes, ma'am. Retailer है तो हम पहले अपने suppliers से लेंगे. Suppliers में मैंने ये companies mention की है, like Bata, Service and many others. तो branded shoes होंगे, वहाँ से हम लेंगे और फिर हम आगे sell करेंगे. Yes. For example, these are your suppliers: Adidas, Nike, Bata, Puma, forever. For example. So if I'm your customer and I want to buy shoes, why would I prefer your service to buy Nike shoe? If I want a Nike shoe or a Bata shoe or a Adidas shoe, I will go to their website and I'll order them. Why should I prefer your service for this purpose? Ma'am, yes, I online ke waqt matlab there are competitors. लेकिन हमने मैंने इस हिसाब से ये बिजनेस स्टार्ट किया था क्योंकि जो हमारा लोकल कम्युनिटी है, मतलब जहाँ पे मैंने ये बिजनेस स्टार्टअप करना है वहाँ पे, मतलब देयर इज अ प्रॉब्लम ऑफ परचेजिंग ब्रांडेड शूज, इस वजह से वो जो हमारे मेन कस्टमर्स, टारगेट कस्टमर्स वो होंगे. लेकिन हमने अदर, मतलब अगर हमें जैसे आप, मैंने ये सोचा था कि अगर हमें वहां से रेवेन्यू नहीं होता तो ये मैंने अदर, मतलब एक अल्टरनेटिव रखा है ऑनलाइन का. अगर अल्टरनेटिव ऑनलाइन का है, बट अगेन वही बात है कि आप फिजिकल ऐसी जगह पर स्टोर है आपका कि जहां पर अवेलेबल नहीं है ब्रांडेड शूज. अगेन मेरा सवाल यही है कि आप जब यही वाले शूज जो है वो सेल कर रही हैं,
तो फिर कोई आपके स्टोर पर भी क्यों आए? जब ये ऑनलाइन सर्विस देते हैं, यू नो बाटा हैज इट्स वेबसाइट, Nike has its online store, yes. Adidas has online shop, then why people need your store to buy their product? जाहिर है कि आप तो और expensive भी बेच रही होंगी ना, मैं अगर Nike से direct खरीद लूंगी तो मुझे सस्ता भी मिल जाएगा। Yes ma'am, तो मैंने ये facility इस पे दी है कि जो हमारी website होगी उस पे different branded के आप comparison कर सकते हैं, मतलब एक brand का दूसरे brand से comparison कर सकते हैं, ये facility होगी हमारी वेबसाइट पे। और दूसरी ये होगी कि डिफरेंट ब्रांड्स के आप एक ही सप्लायर से ले सकते हैं, लेकिन वहां पे आपको क्या होगा, आपको डिफरेंट ब्रांड के लिए डिफरेंट वेबसाइट विजिट करनी पड़ेंगी। ओके, वेरी गुड इकरा, वेरी गुड वे टू जस्टिफाई योर बिजनेस। ऑल्दो आइडिया जो है वो एक नॉर्मल ही आइडिया है, मैं नहीं कहूंगी बहुत कोई इनोवेटिव आइडिया है, बट द वे यू हैव जस्टिफाइड इट, गुड वर्क। ओके, आफ्टर इकरा रोशी, रोशी आर यू अवेलेबल? यस मैम। सो रोशी, सेम क्वेश्चन इज फ्रॉम यू, यू आर सेलिंग ब्रांडेड क्लोथ्स, यू आर सेलिंग खादी क्लोथ, जलबरी क्लोथ्स, Bonanza Satrangi, why are you selling their products? Why are you not doing something of your own? Ma'am, actually idea ye hai ki hamare Gilgit mein ye branded jo clothes hai wo kam milte hain, aur especially jab weddings wagaira hote hain ya events hote hain to us time pe zyadatar koshish karte hain ki wo branded pehne, to wo travel karte hain yahan se cities ki taraf taki unke outlets pe jaake wo log wahan pe shopping kar sake. तो आई विल प्रोवाइड दैट सर्विस, मैं अपने एरिया में ये प्रोवाइड करूंगी कि जितने भी बेस्ट जो हैं ब्रांड्स हैं उनके क्लोथ्स में अपने आउटलेट पे प्रोवाइड करूं लोगों को। ओके, तो मतलब आपका ये फिजिकल स्टोर होगा और फिजिकल स्टोर पे आप ये रखेंगी क्योंकि और जगहों पर अवेलेबल नहीं है, तो आपके इस फिजिकल स्टोर पर ये सब कुछ अवेलेबल होगा। यस मैम। तो फिर जस्टिफाई द रोल ऑफ MIS इन सच टाइप ऑफ बिजनेस। मैम सेम ही है कि हम ये करेंगे कि ऑनलाइन की भी हम ये फैसिलिटी रखेंगे अपने कस्टमर्स के लिए, जैसे कि अभी कोरोना की वजह से ऑनलाइन नहीं हो पाया है। तो और आपको लगता है कि अगर आप इसको ऑनलाइन रखेंगे तो ये ऑनलाइन कभी चलेगा? क्योंकि ऑनलाइन तो जाहिर है कि मैं खादी से क्यों नहीं खरीदूंगी, मैं आपकी वेबसाइट से क्यों खरीदूंगी? मैम इसमें हमने ये, मैंने ये आइडिया मेंशन किया हुआ है कि हम अपने इस बिजनेस का, अलीशा अटायर का हम ऐप बनाएंगे। उस ऐप में ना सिर्फ मतलब ब्रांड्स के क्लोथ्स होंगे, साथ साथ में जो टेलर्स वहाँ के जितने भी बेस्ट टेलर्स हैं उनकी प्रोफाइल्स भी हम बनाएंगे। तो उनको ये फैसिलिटी होगी कि जिस ब्रांड का वो क्लोथ खरीदेंगे अगर वो अनस्टिच है तो उसी डिजाइनिंग के वो वहाँ से स्टिच करवा सकें बेस्ट टेलर से, प्रोफाइल हमारे ऐप से ढूंढ के। तो हमने टेलरिन का भी उनको एक ऑफर दिया हुआ है, और साथ साथ में हम अभी जो इकरा ने बताया कि हम ये भी करेंगे कि चूंकि अब उनको प्रोवाइड अलग अलग उनको जाके करनी पड़ेंगी, तो हम ये चारों जो है ना एक ही आउटलेट में उनको प्रोवाइड कर रहे हैं और एक ही ऐप में उन जितने भी सारे ये ब्रांड्स हैं उनके प्रोडक्ट्स को हम रख रहे हैं। तो उनके लिए एक ये फिजिबिलिटी होगी, टाइम उनका सेव होगा। तो ये हमारे पास आइडिया है। टाइम तो डेफिनेटली सेव होगा, लेकिन क्योंकि आप किसी और ब्रांड के कपड़े खरीद रही हैं तो आपको उन्हें भी पे करना होगा, क्योंकि आप किसी टेलर की सर्विस ले रही हैं तो आपको टेलर को भी पे करना होगा, क्योंकि आप कुरियर इस्तेमाल करेंगी तो आपको वो भी पे कर, तो आपको नहीं लग रहा कि बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगी आपकी प्रोडक्ट एक्स्ट्राऑर्डिनरी? मैम इसमें ये है ना कि जितने भी ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस हैं, अब वो जा रहे हैं अभी फॉर एग्जांपल अगर वो ऑनलाइन मंगवा भी रहे हैं तो ऑनलाइन में एक इशू आ रहा होता है हमारे साइज का, तो अपने जो फिटिंग के जो क्लोथ्स हैं वो नहीं ले पा रहे होते, तो हम ये इसीलिए प्रोवाइड करें टेलर्स की प्रोफाइल, हम कर रहे हैं टेलर्स की प्रोफाइल को, हम ये नहीं करेंगे कि वो डिजाइन हमें बताएंगे तो हम ले जाके उनको सिलवा के दें, बल्कि हम ये करेंगे प्रोफाइल हम प्रोवाइड करेंगे अपने ऐप पे,
वो प्रोफाइल के जरिए खुद कम्युनिकेट करेंगे बेस्ट टेलर के साथ. अब वो उनका अपना बनेगा कि वो कितना पे करते हैं, उनको क्या बनता है. तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि जितने भी बेस्ट टेलर्स हैं हमारे एरिया के, उनकी प्रोफाइल्स हम अपने ऐप में ऐड करें ताकि वो वहीं से ही उनको एक्सेस कर पाएं और टाइम पे सिलवा सकें और ये फैसिलिटी उनको प्रोवाइड हो. बैंक लोन बेटा आपको किस चीज के लिए चाहिए? मैम शुरू में मैंने ये डिस्कस किया कि इन्वेस्टमेंट शुरू का जो हमारा इनिशिएटिव होगा वो तो सिंपल होगा. इस वजह से हमारे चूंकि पार्टनरशिप है तो इन्वेस्टमेंट हमारी काफी होगी, लेकिन लोन हम तब लेंगे जब हमें ऐप बनाना होगा. और साथ साथ मैंने ये भी मेंशन किया है कि हम डिजाइनर्स के साथ भी उनके कोऑर्डिनेशन को मेंटेन करें, बनाने की कोशिश करें जो हमारे कस्टमर्स हैं. अगर वो चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के जो नॉन डिजाइनर्स हैं उनसे अपना वेडिंग ड्रेस डिजाइन करवाना चाह रही हैं तो हम उनको कॉन्टेक्ट में रखने की कोशिश करें. अब इन चीजों में हमारी इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगी और साथ साथ हम सिर्फ आउटलेट को एक ही डिस्ट्रिक्ट तक महदूद नहीं रखेंगे, अपने आउटलेट को दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में भी हम उस बना रहे होंगे. तो फिर तब हमें इन्वेस्टमेंट ज्यादा करनी पड़ेगी उस लिहाज से जब हमें लोन लेना पड़ेगा. इन्वेस्टमेंट के लिए हम बैंक लोन लेंगे वहां से. ओके थैंक यू रोशी, गुड वर्क, गुड प्रेजेंटेशन. थैंक यू मैम. नेक्स्ट कैंडिडेट ऑन माय लिस्ट इज सुमेरा. This is a very wonderful presentation. The way facts and figures are illustrated and things are combined here, it's really wonderful. Thank you, ma'am. I suggest everyone to just go through this presentation once. I really like the way you have presented your work. Thousands of people visit Kuta every year, but without a proper treatment. Thousands of people think they face many problems that they don't know which place they should visit, where should they stay, and many other problems. Secondly, my company is a restaurant. Our main objective, our company, this can be done through providing travel subsidies to the agency for the travel agency. Okay, Sumera, can you just in 1 or 2 minutes, in few brief lines, can you just summarize your whole idea? Okay, ma'am. एक्चुअली ये आइडिया मैंने इसलिए लिया है कि मैम हुआ ये था कि हमारे एक गेस्ट हाउस है हुंजा में, तो वहाँ पे जो यहाँ से टूरिस्ट आते थे हमारे वहाँ, तो वो उन गेस्ट को बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था कि उन्हें नहीं पता होता था कि वो एक्चुअली आए हुंजा इंजॉय करने के लिए, वहाँ उसके खूबसूरती देखने के लिए, लेकिन कुछ परेशानियाँ उनको ऐसे मतलब ऐसे सिचुएशन में रखती थी कि वो परेशानियों में वो इंजॉय नहीं कर पाते थे. तो वो परेशानियाँ ये थी कि वो कहाँ स्टे करेंगे, तो उनका नेक्स्ट डिस्टिनेशन क्या होगा, वो कौन सी जगह वहाँ जाके विजिट करेंगे, और सबसे मेन बात उन डिस्टिनेशन पे पहुँचने के लिए वो मतलब कैसे वहाँ जाएँ, मतलब उनको रास्तों का पता नहीं होता था, तो वो बहुत सारे प्रॉब्लम्स वो फेस करते थे. तो इस वजह से मैंने ये बिजनेस प्लान फॉर्मेट किया है कि मेरी एक ट्रेवल एजेंसी होगी जो कि जो हमारे डाउन एरिया जो पाकिस्तान में जैसे कि सिंध और पंजाब से हमारे जो गेस्ट आते हैं हमारे हुंजा की तरफ या फिर गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, फ़िलहाल मेरा मेन फोकस हुंजा है, बाद में मैं अपने बिजनेस को एक्सटेंड करके फिर पूरे गिलगित बल्तिस्तान में फैलाऊंगी, लेकिन चूंकि ज़्यादातर हुंजा की तरफ रुख करते हैं और वहाँ के रास्ते भी पक्के हैं तो ज़्यादातर हुंजा की तरफ आ रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह डेवलपमेंट जब पूरे गिलगित बल्तिस्तान में सारे हर जगह रास्ते भी सही से ठीक हो जाएंगे तो मैं अपनी एजेंसीज वहां पर भी बिल्ड करूंगी, लेकिन फिलहाल मैं हुंजा को फोकस कर रही हूं. तो मेरा ये रीजन था, एक ट्रेवल एजेंसी होगी जो कि जो ये गेस्ट होंगे उनको वहां उस हुंजा की तरफ
मतलब मोटिवेट भी करेंगे कि आए यहाँ विजिट करें, हम उनको डिफरेंट डिस्टिनेशंस दिखाएंगे, क्योंकि कुछ को तो पता भी है कि कितना खूबसूरत है हमारा हमजा या फिर गिलगित बल्तिस्तान, लेकिन कुछ जो है वो मोटिवेट नहीं होते, मतलब उनको कुछ को पता भी नहीं होता कि हमजा इतना खूबसूरत है, तो उनको पहले तो हम मोटिवेट करेंगे हमारे हमजा आने के लिए, फिर उसके बाद हम उनको जब वो यहाँ से निकलेंगे, घर से निकलने से पहले ही हम उनको पहले तो ट्रेवलिंग जो ट्रांसपोर्टेशन वो प्रोवाइड करेंगे अगर वो एक्स्ट्रा हमें चार्जेस देते हैं पैसे, तो इसके लिए हम मैंने पार्टनरशिप किया है जो ट्रेवल एजेंसी जो ट्रांसपोर्टेशन जो दूसरे एजेंसीज होते हैं उनके साथ मैंने पार्टनरशिप रखी है कि अगर मैं उनको कस्टमर्स प्रोवाइड करूँगी तो वो इतने अमाउंट मुझे मतलब रिटर्न में पैसे देंगे, और फिर जैसे ही उनको हम ट्रांसपोर्टेशन देंगे वो वहाँ से निकलेंगे तो उन्हें सही सलामत हुंजा पहुँचाना हमारी एजेंसी का काम होगा, जैसे ही वो हमारे हुंजा में पहुँचेंगे तो मेरे एजेंसी का काम ये होगा कि उनको बहुत अच्छे जो अकोमोडेशन होगी वो हम उन्हें प्रोवाइड करें कि वो कौन से हॉस्टल सॉरी होटल में रहेंगे, कौन से गेस्ट हाउस में रहेंगे, कौन सा उनके लिए फिजिबल होगा, मतलब जितने उनके अखराजात हैं उस मुताबिक हम उनको गेस्ट हाउस प्रोवाइड करेंगे, इसके लिए भी मैंने पार्टनरशिप रखी हुई है होटल्स और गेस्ट हाउस जिनके पास होंगी मैंने उनके साथ भी पार्टनरशिप का सोचा है, फिर उसके बाद हम उनको एक टूर गाइड उनको प्रोवाइड करेंगे जो कि उनको हर जगह का बताएगा और उनको वहां तक सही सलामत पहुंचाएगा, और फिर उनको फिर अपने घर तक पहुंचाने का भी अगर वो हमें पैसे देते हैं तो हम उनको ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करेंगे, इसके लिए मैंने उनको मोबाइल ऐप भी प्रोवाइड किया है कि वो हमें मोबाइल ऐप के ज़रिए से भी हमारे साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट भी होगा जहाँ हम डिफरेंट अपने प्रपोजल्स रखेंगे, उनको डिफरेंट पैकेजेस देंगे, ये है मैम, और वो ऑनलाइन जो है कंप्यूटराइज रिजर्वेशन सिस्टम भी कर सकते हैं कि वो ऑनलाइन रिजर्व करें कि हमारा नेक्स्ट डेस्टिनेशन जो कि हुंजा है तो वो डायरेक्टली वो वहाँ से रिजर्व कर सकते हैं। ओके, हुंजा और इस तरह के जो भी इलाके हैं वहाँ पर इंटरनेट मोबाइल फोन कनेक्टिविटी के जो इशूज होते हैं उनको आप कैसे डील करें? यस मैम, हमारे वहाँ चूँकि इंटरनेट और इसका मसला है तो मैं जो एजेंसी है वो पूरा ही ऑनलाइन नहीं कर रही हूँ, जब वो घर पे होंगे जब वो रिजर्व कर रहे होंगे जो उनके पैकेजेस जो हम प्रोवाइड करें वो सिर्फ अपने घर पे जो हाँ इंटरनेट सर्विसेज है वो वहाँ से देख लेंगे, और जैसे ही रिजर्व करेंगे या फिर मोबाइल ऐप से हमारे साथ कॉन्टेक्ट करेंगे, हुंजा पहुँचने के बाद हमने ऑनलाइन इतना काम नहीं कराया ताकि उनको ये इंटरनेट इश्यूज ना हो, इसलिए मैंने उनको तो नहीं होंगे, ठीक है वो तो किसी दूसरे सिटी से आपसे सर्विस ले रहे होंगे, बट आप तो एज ए कंपनी हुंजा में ही होंगे ना या किसी ऐसे ही नॉर्दर्न एरिया में होंगे ना, आप अपनी क्वालिटी ऑफ सर्विस कैसे मेक श्योर करेंगे क्योंकि आपको इंटरनेट इशू होते हैं? मैम ऐसा भी नहीं है कि हुंजा में मतलब इंटरनेट आते हैं सिग्नल्स वाईफाई लगाने से और इलेक्ट्रिसिटी अगर हमें मिल जाती है तो मैं जनरेटर ऑब्वियसली जनरेटर चला के वाईफाई कनेक्ट करूंगी, ऐसा डायरेक्टली हम हमारे वहाँ जो एजेंसीज अभी काम कर रहे हैं दूसरे ट्रेवल एजेंसीज नहीं दूसरे जो एजेंसीज काम कर रहे हैं तो उन्होंने अपने ही मतलब एक वाईफाई सिस्टम बनाया हुआ है कि वो डायरेक्टली सैटेलाइट से वो कनेक्ट करते हैं, उसके लिए सिर्फ हमें लाइट का बंदोबस्त करना होता है, तो वो जनरेटर का हमारे अलग से अखराजात होंगे जो कि मैंने कॉस्ट में उनको इंक्लूड भी किया है कि इस एक्सपेंसिस के लिए क्या क्या होंगे ये इसमें। ठीक है, वेरी गुड वर्क सुमेरा, गुड रिसर्च। कोई इनसे क्वेश्चन पूछना चाहे और जरूर पूछे। मैम मेरी क्वेश्चन ये है ना, आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही है, फसने वेरी गुड। मैम ये कह रही ट्रेवल एजेंसी ये तो वर्क कर रही है एज अ गाइडर वर्क कर रही, सपोज मतलब शी इज यूजिंग की जो कंपनी से उनकी कार वगैरह है जो भी उधर आएंगे वो उनकी गाड़ियां इस्तेमाल करेंगे, और अब गिलगित में ये भी नहीं है कि हुंजा में ये अपनी कंपनी अपने ऑफिस के लिए वाईफाई करेगी या जनरेटर लगाएगी इंटरनेट इस्तेमाल करेगी, लेकिन पूरे गिलगित में तो इंटरनेट नहीं है, अब जो टूरिस्ट करदू जाएंगे या दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाएंगे वो हुंजा जाना चाहेंगे तो वो किस तरह अभी इसके साथ मतलब इसकी एजेंसी या कंपनी के साथ कॉन्टेक्ट करेंगे? इसीलिए चूंकि सॉरी मैं डायरेक्टली बता रही हूँ हसनैन, चूंकि हमारे वहाँ ये इंटरनेट का मसला है लाइट का मसला है मोबाइल चार्ज नहीं होते और इन चीज़ों का मसला होता है, इसीलिए मैं वहाँ पे मोबाइल ऐप का ज़्यादा काम नहीं कर रही हूँ, जैसे ही हमारे गेस्ट हमारे एजेंसी से डायरेक्टली मतलब कनेक्ट होंगे हम एक उनको गाइड प्रोवाइड करेंगे जो कि उनको हर जगह मतलब हर चीज़ उनको प्रोवाइड कर लेगा, मतलब वो उनके साथ ही होगा ताकि उनमें उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मुझे ये बताएं कि इस तरह की सर्विस तो और भी होंगी ना,
आपकी सर्विस में ऐसी क्या खास बात होगी जो आपकी कोई यूज करे? मैम जहाँ तक मैंने देखा है ऐसी कोई एजेंसी हमारे वहाँ काम नहीं करी, वो ट्रांसपोर्टेशन है और एकोमोडेशन भी है, मतलब ऐसी कोई एजेंसी नहीं जो इन सबको मिला के मतलब जो है वो ट्रिप प्लान कोई नहीं करती। यस मैम ऐसा है, बाकी बता सकते हो? चले वेरी गुड वर्क सुमेरा, बहुत अच्छा काम आपने किया। थैंक यू मैम। और थैंक यू हसनैन हैदर, वेरी गुड क्वेश्चन। कोमल बशारत जी मैम। ओके ऑनलाइन ड्राइविंग। Why everyone is so interested in selling online dry fruits? Actually, it is not totally online, ma'am. Like हमने अपना बनाया हुआ है शॉप वगैरह भी, मतलब बनाने का सोचा है, उसके साथ साथ हम ऑनलाइन भी इसको चलाएंगे। Because issue है क्योंकि corona का ये जो current issue है इसी को base कोमल कोमल आर यू अवेलेबल? मैं एक मिनट वो ट्राई कर रही हूँ। चलिए ठीक है। हेलो जी जी मैम, तो ड्राई फ्रूट्स का आपने पूछा था चूज करने का रीजन, तो मेन रीजन ओवरऑल अगर हम देखें तो हेल्थ के इशू को बेस करते हुए हमने इसका सोचा है कि ड्राई फ्रूट्स का हम बिजनेस स्टार्ट करें, क्योंकि आजकल की जो नौजवान नस्ल है ज्यादातर जंक फूड्स और ये एडिबल फूड की तरफ जा रहे हैं, जिसकी वजह से डिजीज बहुत ज्यादा फैल रहे हैं, हार्ट डिजीज वगैरह। तो इसी को और ड्राई फ्रूट्स तो हर हम सबको पता है कि कितने हेल्दी होते हेल्थ के लिए, दैट्स व्हाई हमने ड्राई फ्रूट्स सोचा है। इसके अलावा दूसरा रीजन ये है कि मैं जिस रीजन से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे मतलब ये एक्सेस अमाउंट में पाए जाते हैं और ये एक्सपोज नहीं है, लोगों को पता नहीं कि यहाँ पे ऐसी चीजें भी होती हैं और ये मार्केट में नहीं आया अभी तक, तो मैं इसीलिए चाह रही हूँ कि इधर से मैं इनिशिएट करूँ। ओके चले एक चीज और, इफ आई एम योर कस्टमर एंड आई वांट टू बाय सम ड्राई फ्रूट्स फ्रॉम यू, व्हाट विल बी द बिजनेस प्रोसेस, हाउ विल आई कनेक्ट टू यू? लाइक आप ऑनलाइन भी मेरे से कनेक्ट कर सकती हैं, आप डायरेक्ट मेरे शॉप पे भी आ सकती हैं मैम। शॉप पे आएंगी आप ड्राई फ्रूट्स लेंगी, फिर एट अ टाइम आप जैसे कि मैंने अपने रेवेन्यू मॉडल में बताया है कि मेरा जो है ट्रांजेक्शनल रेवेन्यू मॉडल होगा, जिसका मतलब यही है कि आप मुझे पे करेंगी और मैं आपको ड्राई फ्रूट्स प्रोवाइड करूंगी, तो डायरेक्ट सिस्टम है हमारा अगर आप डायरेक्ट मेरे शॉप पे आती हैं। इफ आई कम टू योर शॉप एंड आई आस्क फॉर ड्राई फ्रूट्स एंड यू सेल दैट टू मी and I pay to you, what type of revenue model is that? Is that transactional for you? Yes ma'am, it's a simple transactional revenue model. Because transactions हमारी at a time हो रही हैं और at a time मुझे revenue मिल रहा है, इसीलिए मैंने इसको transactional revenue model का नाम दिया है। Then what is the difference between sales revenue model and transactional model? मैम सेल्स रेवेन्यू मॉडल जो है यूजुअली मतलब हाई लेवल ऑफ जो बिजनेसेस होते हैं उनके लिए होता है, लेकिन ट्रांजैक्शनल जो होता है ये मैंने मेरा एक मिनी बिजनेस है इसीलिए मैंने इसको ये नाम दिया है। ओके बिकॉज़ ट्रांजैक्शन मॉडल इज मोर कंसर्न्ड विद द ट्रांजैक्शन फीस, व्हेन आई मेक सर्टेन टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन एंड ऑन ईच ट्रांजैक्शन सम अमाउंट इज डिडक्टेड, दैट इज कॉल्ड ट्रांजैक्शन मॉडल। मैंने तो इसी बेस पे दिया मैम इसको ये नाम, जितना मुझे नॉलेज थी उसी बेसिस में मैंने इसको ट्रांजैक्शन रेवेन्यू मॉडल नाम दिया। ट्रांजैक्शन मॉडल के बारे में आपने पढ़ा कहां से? पढ़ा बुक से? पढ़ा इंटरनेट से? पढ़ा कहां से? पढ़ा थोड़ा सा आपको बेटा, और बाकी आपका प्लान ठीक है, प्रेजेंटेशन अच्छी है आपकी, लेकिन यहां पर मुझे थोड़ा सा कंसर्न फील हुआ कि ट्रांजैक्शन मॉडल आप बात सेल्स की कर रही हैं
लेकिन आप रेफर ट्रांजेक्शन मॉडल को कर रही हैं, आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग अपनी जगह पर ट्रांजेक्शन मॉडल जो है वो फॉलो वहां पर होता है जहां ट्रांजेक्शन फीस डिडक्ट होती है। ओके मैम, जी मैम मैं आप अपनी अंडरस्टैंडिंग बताऊं मैम फिर? बताएं। ट्रांजेक्शन रेवेन्यू मॉडल जो है डायरेक्ट वेज टू जनरेट रेवेन्यू है, मतलब वन ऑफ द डायरेक्ट वेज से हम रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर वो वाली कंपनीज आती हैं जो अपने सर्विसेज और प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती हैं और एट अ टाइम कस्टमर्स उनको पे करते हैं, तो दैट्स व्हाई मेरा भी यही है, मैं एट अ टाइम उनको सर्विसेज दे रही हूँ, एट अ टाइम वो मुझे पे कर रहे हैं, इसी अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे मैंने अपने रेवेन्यू मॉडल ट्रांजेक्शन रेवेन्यू मॉडल रखा था मैम, जो मुझे समझ आई है यही था मैम, और मैंने बिजनेस प्लान में भी यही लिखा है, आपने पढ़ा होगा। ओके ठीक है, एक्सेप्टेबल। कोई इनसे क्वेश्चन पूछना चाहेगा? नवाजिश अली आप भी ड्राई फ्रूट सेल कर रहे हैं और ये भी कर रही हैं, तो मैं भी कर रहा हूं, मैं इससे क्वेश्चन है ना ड्राई फ्रूट। हां करें प्लीज करें। मैं असल में ये ड्राई फ्रूट हमारे वहां पे ज्यादा है लेकिन एक्सपोज नहीं हुए मैम, तो इसीलिए मैम इसीलिए यही रीजन है। जी हसनैन हैदर को क्वेश्चन करने मैम, अभी कोमल ने कहा कि मतलब जैसे कि मैं ड्राई फ्रूट सेल करूंगी, अभी मैं सखर में हूँ, मुझे एक किलो बादाम चाहिए, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि कोमल ड्राई फ्रूट सेल करेगी, या मुझे या तो गिलगित जाके कोमल के दुकान से मुझे लेना पड़ेगा, ये किस तरह मुझे एक्सेस करेगी मैम? जो ऑनलाइन सिस्टम तो नहीं बताया ना इसमें? नहीं, ऑनलाइन ऐप का भी बताया हुआ है, ऑनलाइन ऐप का भी मैंने बताया हुआ, आप ऑनलाइन भी मतलब अपना जो ऑर्डर है आप रख सकते हैं, फिर उसी कैसे मतलब कोई ऐप होगी या कोई, लेकिन ऑनलाइन हमारा ऑनलाइन हमने बेस ये किया है ना, ऑनलाइन बेस हमारा इस पे है कि आप एक्सेस अमाउंट में हमसे मंगवाएं एक किलो बादाम के लिए, फिर आपने हम अपने सर्विसेज नहीं दे सकते, फिर ऑनलाइन सर्विस अगर आप चाहते हैं तो फिर आपको ज्यादा अमाउंट में मुझसे मांगना होगा। बेसिकली ये जो है मेरा जो टारगेटेड रीजन है मतलब वो ये मरी और इस्लामाबाद वाला एरिया जो है, इसमें मैं कवर कर रही हूँ, और उससे दूर और इससे बाहर मैंने फिलहाल नहीं सोचा है। ठीक है चलें, थैंक यू कोमल। आई हैव अ क्वेश्चन मैम। मैम ये जो तीन लोग हैं अभी नवाज़िश बिजनेस है और मैम असने नैदर का भी ड्राई फ्रूट पे है बिजनेस, तो मैम यहाँ पर कम्पिटेटिव ये तीनों कम्पिटेटर इसके अलावा और भी गिलगित से लड़के होंगे, वो भी मतलब ये बिजनेस चला रहे होंगे, तो ये कम्पिटेटिव एडवांटेज कैसे हासिल कर सकते हैं एक दूसरे को? यही तो मैं भी जानना चाह रही हूँ कि इन तीनों में से सही कौन चलाएगा बिजनेस, अभी तक मुझे इस बात का जवाब नहीं मिला। बिल्कुल सही, 300 रुपए किलो बादाम है। हम अपना तरीके से चलाते हैं, अब कोई है जैसे मेरा मॉडल है वो दूसरा है, जब मैं प्रेजेंटेशन करूंगा तो बताऊंगा। अब कोमल है मैम वो ऑनलाइन चलाती या फिजिकली सेल करती उसका अलग तरीका है, नवाजिश है कोई। हाँ, तो अभी सवाल तो बेटा कोमल से किया गया। जी मैम क्वेश्चन यही पूछा है कि बेटा आपकी क्लास में मुश्किल से 26-27 प्रोजेक्ट जो है वो सबमिट किए गए, ये 26-27 यूनिक आइडियाज भी हो सकते थे, लेकिन इनके अंदर ही 3-4 स्टूडेंट सेम ही प्लान पे काम कर रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर ये कोई रियल वर्ल्ड बिजनेस होता और इतनी छोटी सी सराउंडिंग में ही तीन लोग सेम काम कर रहे होते तो कैसे एक दूसरे से कम्पीट करते, सेल कट जाती ना एक दूसरे से? यस मैम करती तो सही, लेकिन अब वो उन पर डिपेंड कर रहा है कि अब बाकी के जो मेरे कम्पिटिटर्स हैं वो अपना बिजनेस कहाँ पे चला रहे हैं, मतलब वो कहाँ पे उसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या फिर कहाँ पे वो अपने अपने बिजनेस प्रोसेसेस कर रहे हैं। अगर एक जगह पर कर रहे हैं अपना रीजन में कर रहे हैं नो मैम, सारे एक रीजन में तो नहीं कर रहे, मैंने ये मरी इस्लामाबाद वाला एरिया लिया है, इन लोगों का शायद गिलगित का एरिया है। चले ठीक है ना, मतलब इस तरह आपके पास एक यही सस्टेन करने का तरीका है कि मैं ऐसी जगह पर सर्व करूं जहां वो ना कर रहे, आपका अपना कोई नया इनोवेशन नहीं है, बस आपके पास एक यही सेफ्टी है कि कम से कम मैं ऐसी जगह बिजनेस करूं जहां कोई और ना दे रहा हो, ऐसा है? नो मैम, इनोवेशन तो है ना, अब हमारे ऑनलाइन सर्विसेज डिफरेंट है, हमारा अपना शॉप है, हम जहाँ पे हमारे कस्टमर्स उनके टारगेटेड कस्टमर्स डिफरेंट होंगे, जाहिर है मेरे टारगेटेड कस्टमर्स डिफरेंट, तो डिफरेंसेस है ना मैम,
अब सेम बिजनेस तो बहुत सारे हो सकते हैं, अब उसको एग्जीक्यूट करने के तरीके सारों के अपने अपने, वही वही तो सोचना होता है, प्लान में मेंशन यही करना होता है कि बाकी सारे तो कर रहे हैं मगर मैं इस तरह से करूंगी। प्लान लिखने का और जो प्रेजेंट करने का पर्पस वो तो होता है, आपने बताया प्रोसीजर आपने समझाया वेरी गुड, मगर प्रोसीजर समझाने से ज्यादा आपको ये समझाना होता है कि मैं कैसे डिफरेंट हूँ बाकी सबसे। ठीक है, वेरी गुड बहरहाल, अच्छी प्रेजेंटेशन है, कंप्लीट चीजों को मेंशन किया है, ठीक है, वेरी गुड, हम इस पे ज्यादा और डिस्कशन नहीं करेंगे। अच्छा, आफ्टर कोमल बिनिश। यस मैम, पैकेजिंग कंपनी, कैन यू जस्ट एक्सप्लेन द पैकेजिंग कंपनी एंड द ओवरऑल ऑब्जेक्टिव? मैम, ओवरऑल हमारे कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये कि हम पैकेजिंग प्रोवाइड करते हैं, पैकेजिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और उसके साथ साथ हम शिपिंग सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं जो हमारे पास ऑनलाइन ऑर्डर्स आते हैं मैम। तो इसका सबसे कोर जो हमारे पास ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि हम एनवायरमेंट सस्टेनेबल गुड्स हम प्रोवाइड करते हैं और विद अफोर्डेबल प्राइसेस। तो हमारा ये था मैम कोर ऑब्जेक्टिव। ओके, so yes, who will be your target customers? आपको लगता है कि कोई ये use भी करेगा ये service? आपने कोई ऐसी और देखी packaging companies? Yes ma'am, कुछ हमारे पास जो carries packaging है वो कराची में एक operate कर रहा है जो कि हमारा key partner भी होगा। Further मैंने जो business plan में mention किया है ma'am, तो उसमें ये था कि जो हमारे मतलब वो पैकेजेस, वो वुडन पैकेजेस भी बनाते हैं, और उसके साथ साथ जो जनरेटोरियल प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उसको भी मैंने टारगेट कस्टमर में रखा है। हम उन्हें भी अपना पैकेजिंग प्रोवाइड करेंगे और बेकरीज को भी स्पेशली, क्योंकि वो बेकरीज को केक के पैकेजेस के लिए या फिर स्वीट्स के पैकेजिंग के लिए उनको चाहिए होते हैं, तो हम उनको वो भी प्रोवाइड करेंगे। तो इस तरह हमारे टारगेट कस्टमर्स में वो हैं, और वुडन पैकेजेस में हमारे जो शिपिंग के लिए रिक्वायर होती हैं बड़ी बड़ी बॉक्सेस, वो भी हमने रखी हैं मैम। ठीक है, तो हाउ विल योर कस्टमर विल रीच टू यू मैम? इसके लिए मैंने वेब प्लान समरी में लिखा है कि हम अपना वेबसाइट डेवलप करेंगे और उसमें हम अपने कंपनी के सारे वो फीचर्स के बारे में एक्सप्लेनेशन देंगे उन्हें, और उसके साथ साथ जो वेब डेवलपमेंट होगी उसको हम अप टू डेट हम करते रहेंगे विद टाइम टू टाइम, ताकि हमारे जो कस्टमर्स हैं वो वहाँ से भी इजिली हमें कॉन्टेक्ट कर सकें। ओके, सो आपको थोड़ा बहुत अंदाजा है कि ऑनलाइन ऑर्डरिंग सर्विस को मेंटेन रखने के लिए कितने रिसोर्सेज की जरूरत होगी, कितना कॉस्ट लगेगी? ठीक ठाक कॉस्ट लग जाएगी? यस मैम, जो हमें उसके लिए ऑर्डरिंग के लिए तो हमें स्टार्टिंग कॉस्ट तो ज्यादा लगेगी मैम, क्योंकि हमें अपना वेब सॉरी हमें अपना ऐप डेवलप करना होता है कि हमें कहाँ से किस तरह ऑर्डर देंगे वो लोग, और हमें जो अपनी जो शिपिंग हमारे पास सप्लाई चेन होती है वो किस तरह होगी। तो इसके लिए यस मैम हमें काफी कॉस्ट लगेगा स्टार्टिंग में, लेकिन अभी जो मैंने ये आइडिया प्रपोज किया है इसमें ये था कि पैकेजिंग से, पैकेजिंग कॉस्ट से ऐसा लगता है कि रिकवर हो जाएगा? यस मैम, अप टू दैट पॉइंट, क्योंकि अभी मैंने ये एक स्टार्टअप लिया है मैम, और स्टार्टअप में हमारे पास ये था कि मैंने स्टार्टिंग में हम डायरेक्ट ऑनलाइन से शुरू नहीं किया मैम, मैंने डायरेक्ट फिजिकल से किया है, फिर फिजिकल के बाद फर्दर मैंने उसको जब हमारा नेक्स्ट स्टेज पे पहुंच जाएगा तो उसके बाद मैंने ऑनलाइन का सोचा है मैम। ठीक है, क्योंकि जाहिर है कि कोई बहुत एक्सपेंसिव प्रोडक्ट का तो आप बिजनेस नहीं कर रहे हैं, उसमें कितना मार्जिन होगा, कितना प्रॉफिट होगा, तो आपको अदर रेवेन्यूज की जरूरत पड़ेगी for sustaining your business. सिर्फ और सिर्फ packaging के ऊपर, क्योंकि वो इतना expensive नहीं होगा, packaging use होता है as a side product. Actually तो आप cakes की बात कर लें या courier की बात कर लें जिसकी भी, तो actual तो हमारी product कुछ और होती है और उसके लिए हम side में package को use कर रहे होते हैं, जाहिर है उसकी इतनी cost तो नहीं होती, और उसको आप online जब आप चलाएंगी तो फिर जाहिर है कि आपके expenses, मुझे लगता है कि बहुत doubtful है कि आपके expenses ज्यादा होंगे और आपकी अर्निंग गिविंग कम होगी। यस मैम, इसमें मैंने रेवेन्यू में लास्ट में मेंशन किया है कि उसमें जो हमारे पास रेवेन्यू मॉडल्स होंगे उसमें हमारे कोर एक्टिविटीज, जो हमारी एक एक्टिविटी ये होगी कि जो कंपनीज को हम उनके कंपनीज जाके आप मतलब अपने वर्कर्स को वहां सेंड करके हम वहां से भी उनको उनका ऑर्डर टाइमली कंप्लीट करके वहां से भी रेवेन्यू जनरेट करेंगे, एक यही भी हमारा एक्टिविटी होगा।
और उसके साथ साथ फर्दर जो हमें ऑनलाइन जो डिलीवरीज सपोज ऑर्डर्स आएंगे तो हम वो ऑर्डर भी कंप्लीट करेंगे. इसी तरीके से मतलब कोर एक्टिविटीज में मैंने थोड़ा बहुत मेंशन किया है मैम कि हम दूसरे फर्म्स में भी जाकर उनको वो सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे. ठीक है, वेरी गुड, गुड प्रेजेंटेशन. कोई बिजनेस से क्वेश्चन करना चाहे मैम, बिजनेस आईडिया इनोवेटिव है तो इन्वेस्टमेंट कहां से आएंगी मैम? इन्वेस्टमेंट भी बहुत रिक्वायर्ड होगी ना स्टार्टिंग में. तो इसमें हमारे पास इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने जो हमारे पास जो मेरा बिजनेस प्लान था उसमें मेरे कोर इन्वेस्टर्स थे, उनके नाम भी मेंशन किए थे मैंने, और उसके साथ साथ हमने अलग अलग जगहों से स्पॉन्सरशिप्स भी ली हैं और जो हमारे की पार्टनर्स हैं वो भी थोड़ा हमारे साथ इन्वेस्टमेंट में शरीक हैं. ठीक है, और कोई दूसरी भी? ओके, थैंक मैम. जी नवाज मैम, जैसे कि बिनिश ने कहा कि हम पैकेजिंग के लिए ये इन्वायरमेंटल सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स यूज करेंगे, तो अब या इसने वो बिनिश ने केक के पैकेजिंग का जैसे वो एग्जांपल दिया, तो इसमें हम इन्वायरमेंटल सस्टेनेबल प्रोडक्ट क्या क्या यूज कर सकते हैं? इसमें ये था कि हमारा मेन मोटो है कि मिनिमम यूजेज ऑफ प्लास्टिक, तो हम प्लास्टिक हमको हम रिड्यूस करेंगे और फर्दर हम पेपर को यूज करेंगे और वो भी रियूजेबल होगा ताकि आप उसको डिस्कार्ड करने ना करें. और हमने ये भी फर्दर सोचा है फ्यूचर में कि हमारे कंपनी जब फ्लरिश करेगा तो उस टाइम पे जो हम उसको वापस लेट सपोज आप हमारे कोई पैकेज यूज़ करते हैं तो फिर आप उसको अगर रीयूजबिलिटी के लिए आप हमें डाल देंगे तो उसके लिए हम आपको इंसेंटिव्स प्रोवाइड कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल कि 0.5 डॉलर्स या फिर 1 रुपी पर आपका जो डिस्कार्ड होगा पैकेज का, तो उस पे हम आपको वो प्रोवाइड कर सकते हैं. वेरी गुड, आपकी प्रेजेंटेशन तो अच्छी थी लेकिन बहरहाल आपकी क्वेश्चन आंसर हैंडलिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी. वेरी गुड, थैंक यू. थैंक यू मैम. ओके, आफ्टर बिनिश अब्दुल नबी. Okay, Abdul Nabi, can you just summarize your plan in one line or two lines? Yes, ma'am. My project is about solving a problem, that is the air pollution. So I wanted to have the electric cars in my area. So that was the plan that I was trying to execute and work upon. Okay, so you are selling electric cars. So are you producing electric cars as well? Or someone else will be producing and you will be working as an intermediary? Ma'am, actually, I got this idea recently. I had the news that by 2030, Pakistan will be working on these electrical cars by the 30% of its vehicles. So Honda and Toyota are the two of the companies that will be working on this. So, but they were trying to have the metropolitan cities rather than going to the other cities of Pakistan. So I thought okay, I'll be partnering with them to have those kind of vehicles in my locality as well, where I will be targeting that particular class by such vehicles. So you will be purchasing such type of cars from other companies like Toyota and whatever, and the customer will be ordering you through your website. Aise hi na? Why shouldn't I directly purchase such type of car from Toyota, and why not why from your website? Ma'am, if I talk about the particular like my own city, so we will be having the shops as well where we will be having like the manufacturing or like the after sale service that we are going to provide. So if someone is buying the car from us, so we will also be providing them with the services facilities. If they buy like someone from Islamabad or Karachi, and if they're like the vehicle is not up to like in a working condition, so they might face the problem in going out there, and they might get the extra vehicle to carry that, like
सो अगर आप इसी सिटी में होंगे सो यू विल बी इजीली एक्सेसिबल टू कम टू आवर शॉप एंड गेट द रेवेन्यू गेट द सेल्स डन गेट द सर्विसेज फ्रॉम आवर ओके सो व्हाट अबाउट द कस्टमर केयर बिकॉज दिस इज सच न्यू टाइप ऑफ प्रोडक्ट एंड इफ देयर इज एनी फॉल्ट और एनी सर्विस रिक्वायर्ड डू यू हैव यू मेंशनड एनी मेंटेनेंस सर्विस इन योर बिजनेस प्लान Yes, ma'am. The after-sales service. This is what I am talking about. Okay, you will be having the customers will be given like 3 month kind of leisure to have the services from us to have the spare parts from our shops. That will be like as a kind of incentive for them. They can have that for 3 months. The first 3 months after buying the vehicle from us. So okay, very good. Very good. Good work. Yeah. Anyone wants to ask any question from Abdul Nabi? Because I don't know much about automobiles, so I need your help, especially all the boys of the class. Yes, Sadakar. Ma'am. इसने ये बताया है तो मतलब इसमें इस ऐसी कौन सी यूनिक चीज होगी जो कि इसके जो है ना शोरूम को कामर शोरूम से जो है ना वो अलग रखेगी या मतलब सुपीरियर रखेगी यार आई ऑलरेडी सेड के दिस इज फॉर वन पर्टिकुलर सिटी ना कि यहां पे ये चीज पहले कभी भी नहीं है तो दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट माय सिटी विल बी हैविंग सच काइंड ऑफ फैसिलिटी तो जिस तरह फॉर एग्जांपल जब अगर ये फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस होगी बाय 2030 आई गेस तो वो कराची में होगी या लाइक द अदर मेट्रोपॉलियन सिटीज ऑफ पाकिस्तान तो जब ये आपको एक ऐसे डिस्ट्रिक्ट में मिल जाएगी लाइक द घोटकी सिटी व्हिच इज नॉट दैट मच इट्स जस्ट योर अजम्पशन दैट इन 2030 ओनली यू विल बी ऑफरिंग सच टाइप ऑफ सर्विस लेट्स सपोज इफ एनी अदर वन इज आल्सो थिंकिंग द सेम वे एज यू आर थिंकिंग एंड देयर आर टू और थ्री शोरूम्स अवेलेबल इन दैट केस यू कैन नॉट वर्क ऑन अजम्पशंस यू नो Yes, ma'am, Tesla Motor is using electric cars. So you must have your own individuality and your own, you know, something unique in your own business. And the services that we will be providing even after the sale, because वहाँ पे हम उनको थोड़ी जो हमारे customers होंगे relax session देंगे कि अगर आपकी car को damage जाती है then we will be having some of the like स्टाफ जो के आपको ये इजीली मैन्युफैक्चरिंग करके देंगे इसी ही सराउंडिंग में रादर देन आप बाहर किसी सिटी ओके थैंक यू अब्दुल नबी थैंक यू मैम ओके हसनैन हैदर मैम चैट में क्वेश्चंस आए हुए हैं मैम बेटा एक एक स्टूडेंट पर हम एक बहुत ज्यादा टाइम नहीं दे सकते ना अब मेरे पास आखिरी एक घंटा रह गया और मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी और कवर करने हैं हसनैन हैदर यस मैम सो यू आर सेलिंग ऑनलाइन ड्राई फ्रूट्स Just like Komal was selling and just like... No, ma'am. My model is totally different, ma'am. Okay, what's your model? Can you just explain? Actually, ma'am, jo Gilgit mein hai, internet ka problem hota hai. Mostly 2 to 3 cities, they are using Zoom services. But remaining cities are deprived ya wo mehroom mein usse Zoom services se. Wahan pe Scam services chalte hain. Lekin actual masala hai net internet ka masala hai. इंटरनेट का मसले को हल करने के लिए ये जो जोन के वाईफाई डिवाइसेस से छोटे इस तरह के मॉडिफाई करके अभी एसईओ वालों ने बनाया भी है वो 2G है हम उसको 4G बना सकते हैं मॉडिफाई करके अब एसईओ डिवाइस जब आएगा मैम तो उससे ये होगा कि पूरी गिलगित बल्तिस्तान में जितने भी लोग मतलब जो भी बिजनेस कर सकते आराम से इंटरनेट यूज़ कर सकते और 1000 रुपये का वो डिवाइस है अच्छा उसके बाद हम ये करेंगे एक स्ट्रीम कॉमर्स के थ्रू मतलब हम उसको आगे प्रमोट कर सकते हैं अपने बिजनेस को जैसे अली दराज है या अली बाबा है अपना प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे अब गिलगित में जितनी भी प्रोडक्शन होती है ड्राई फ्रूट्स की उसको हम एक स्टोर में कलेक्ट करेंगे
मैम स्लाइड्स को थोड़ा आगे करें ना, वो सिंपल भी आपको दिया है। तो अब उसमें हम एक ही स्टोर में वो करेंगे, फिर वहाँ से हम अपनी, ये हमारा हेडक्वार्टर है मैम, यहाँ से हम जमा करके यहाँ पे लाएंगे, फिर इस हेडक्वार्टर में हम अपनी पैकिंग वगैरह करेंगे प्रोडक्ट की, फिर पैकिंग करके हम इस्लामाबाद भेजेंगे जो दराज का स्टोर है, जैसे फैजाबाद में है पिंडी में, अब दराज में हम अपनी प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे। अब गिलगित में हमारे पास जब इंटरनेट चलेगा तो हम आराम से अपनी प्रोडक्ट हम पूरी पाकिस्तान में बेच सकते हैं, और हमारे पास ज़्यादा मकदार में हो तो हम चाइना भी आराम से बेच सकते हैं, अली बाबा या अली एक्सप्रेस के मतलब उसमें हम प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं आराम से। तो मेन जो प्रॉब्लम है गिलगित बल्तिस्तान में जो इंटरनेट का प्रॉब्लम है और ई कामर्स ट्रेनिंग का, अब ई कामर्स ट्रेनिंग भी हम करा सकते हैं। ये जो मैम ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमारा इंटरनेट और उसका है, ई कामर्स ट्रेनिंग का, ई कामर्स ट्रेनिंग हम इस कर सकते हैं इनेबलर वालों से, दो ढाई महीने की ट्रेनिंग होती है कि प्रोडक्ट किस तरह लॉन्च करना है। वेरी गुड, योर आइडिया इज वेरी गुड, बट डू यू नो फॉर एग्जाम्पल if I talk about your product, one of your product is the dry fruit, okay, that's okay, that's one thing, but the another important thing is that you are working on another thing. Your product is somewhat a chip or a device that can be connected to a computer system so that that computer system can use internet access, am I right? Yes, so but both devices come, वो डिवाइस आपकी अपनी है या वो किसी और कंपनी की? ये मैम एस का हमने बनाई हुई है, लेकिन हम इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, मैम आसानी से मॉडिफाई कर सकते हैं। इफ इफ दैट डिवाइस इज समवन इज मेड बाय सम अदर कंपनी, व्हाई हैव यू मेंशन दिस डिवाइस इन योर प्रॉब्लम स्टेट? उसमें ये जो मैम आपको बताया है ना कि ये मतलब जिस तरह जोन की 4G डिवाइस होती है, इस तरह की ये भी मतलब एस काम की डिवाइस ये अभी गिलगित में लाई है, लेकिन गिलगित में ये नहीं चल क्योंकि ये 2G है। अब हम ये इस तरह के जो जिस तरह जोन की है या ये है, इस तरह की हम डिवाइस मॉडिफाई करके 4G बना सकते हैं। यस, दैट्स द सेम पॉइंट आई एम टॉकिंग अबाउट, दैट यू आर सेलिंग ड्राई फ्रूट्स, व्हाई आर यू focusing on selling dry fruits? This is another an entire business plan available, that you are offering a 4G service available there. You are working on a device which can solve a problem and which can solve the connectivity issues. If that would be your problem statement, that you are actually targeting the internet issue of your region and you are working on a business on a device, on a technological device that will solve such problems, then it is sufficient a business plan and it can be used by other organizations as well. Why you are merging dry fruit business with the such type of solution? Ma'am, actual masla ye hai na, agar hum business ko usko national level pe leke aaye to bhi matlab hamara internet ka problem hi hota hai. Ab ye jo hai isme hum apna business ke sath bhi ye device hum aasani se wo kar sakte hain, matlab ye modify kar sakte hain, इसलिए मैंने अपना बिजनेस के साथ डिवाइस को बिल्कुल अलग होनी है क्योंकि इफ जो आपका क्लेम है कि यू विल मॉडिफाई द डिवाइस एक्चुअली मॉडिफिकेशन इज नॉट रिक्वायर्ड इन द डिवाइस टू मूव फ्रॉम 2G टू 3G नो मॉडिफिकेशन और वेरी लेसन नंबर ऑफ मॉडिफिकेशन आर रिक्वायर्ड इन द डिवाइस एक्चुअली यू नीड इंफ्रास्ट्रक्चर्स यू नीड टावर्स यू नीड अदर इक्विपमेंट एंड अ सेलुलर सिस्टम अवेलेबल सो दैट योर डिवाइस कैन वर्क So actually, आपको लग रहा है कि डिवाइस पर काम करने से 2G 4G में कन्वर्ट हो जाएगा, बट आपको आइडिया ही नहीं कि एक्चुअली बहुत ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर आपको डेवलप करना पड़ेगा ताकि आप 2G से 3G की तरफ आ सकें और इफ योर दैट इज योर क्लेम देन इट्स अ सफिशिएंट बिजनेस मॉडल सफिशिएंट प्रॉब्लम स्टेटमेंट अ वेरी यू नो जस्टिफाइबल प्रॉब्लम स्टेटमेंट एंड अ सॉल्यूशन सो दिस वाज सफिशिएंट आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई these two different things are being merged in this way. My only concern is that your presentation is very good, your problem statement is very good, and the way you are expressing your solution is very good, but I cannot make any connection with the dry food business with this problem. Ma'am, actually ye hai na ki agar hum jo model banate hain to bhi suppose hum logo ke liye dusron ke liye nahi apne business ke liye use ke liye banate hain na ma'am,
मतलब अभी हम और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की भी जरूरत नहीं है, अब वो डिवाइस ऑलरेडी 4G वो पड़ा हुआ है, लेकिन लोग उस पर काम नहीं करते इस काम 4G के लिए, क्योंकि उसको वो लोगों के पास इतने अवेयरनेस नहीं है या वो नहीं करते, तो हम आसानी से कर सकते हैं, हम अपना बिजनेस में चलाने के लिए कर सकते हैं। ओके हसनैन हैदर, गुड अटेम्प्ट। एनीवन वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन फ्रॉम हसनैन हैदर, सुमेरा, कोमल, सिमरन, बिनेश? Hasnain asked so many questions from all of you, so I want you to ask some questions from him. Ma'am, inka idea hi itna matlab completely divine hai ki koi question samajh bhi nahi aa raha. No, ma'am, the compliment. Bachcho ka kaam thodi hai samajh. Ma'am. Yes. Ma'am. Yes, please. Question sorry. Mr. Hasnain, aapki presentation. Hasnain, आपकी प्रेजेंटेशन बहुत ही मतलब तो मैं ये कहूँगा कि आपने जो मतलब एक प्रोडक्ट को लिया है ना, ये ड्राई फ्रूट्स, तो मेरी सजेशन ये हुई कि आप एंटरप्रेन्योरशिप एबिलिटीज को लगाकर इससे कोई और चीज़ बनाएं, फॉर एग्जांपल आप कोई मार्केट में, तो दैट विल बी गुड फॉर यू, दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड। यस, आई वेरी मच एग्री विद हसन सादिक। Anyway, very good work, Hasnain Heather. Good idea, good plan, good presentation. Ma'am, मैं इसपे कुछ ऐड करना चाहूँगा। Yes, please, Mohammad Sharif. तो मैम, हम वाईफाई डिवाइस की असलेंट बात कर रहा है क्योंकि उसका लिंक जो ज्यादातर ऑनलाइन बिजनेस के साथ है, अगर वो डिवाइस मतलब ये वहां पर उसको मॉडिफाई करेगा, वो ठीक से काम करेगा, तो उसमें ऑनलाइन ही बिजनेस करेगा, क्योंकि ज्यादातर अपने प्रोडक्ट को वहां पर लॉन्च करेंगे अली बाबा पे और अली एक्सप्रेस पे और द्रास पे, तो इनके लिए ज्यादातर जो मेन असेंशियल प्रॉब्लम तो नेट का ही, अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तब बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा मैम। तो ये दोनों लिंकेज है असल जो आपको बहुत अच्छा आइडिया है, मगर इसको प्रेजेंटेशन पर मुझे इसलिए थोड़ा इतराज हो गया है कि आपको जब इतना अच्छा आइडिया आ रहा है तो आपका फोकस उधर होना चाहिए था, आपका फोकस डाइवर्टेड है, ये मुझे आपसे शिकायत है, बाकी प्रेजेंटेशन बेहतरीन है, आप इसको वैल्यू नहीं दे पा रहे कि आपने जो दूसरा आइडिया इसके साथ मर्ज किया एक्चुअली वही सफिशिएंट था, और उसको ही अगर आप अच्छे से एक्सप्लेन करते तो वो बहुत ही इनोवेटिव आइडिया था, इसको ड्राई फ्रूट के साथ मर्ज करके जो है वो थोड़ा ये ट्रेडिशनल हो गया है, हालांकि ये ट्रेडिशनल नहीं है। ठीक है, वेरी गुड हसनैन हैदर। Sohail Hasan, yes ma'am. Okay, Sohail, so your business idea was actually about, can you just summarize? Yes ma'am. It is a type of click and mortar business which can be operate online as well as offline. The main operation will be video editing and video creates for businesses and individuals. We create videos for individual and businesses. The main operation of my business plan is this. Okay, so video editing, online video editing. Online, both, ma'am. Online as well as offline. Both online as well as offline. So, for example, I'm your customer. What services can you give to me? Can you just give an example? Yes, ma'am. Any type of video editing or production. For example, I already have a video. Yes. What am I supposed to supply to you for video editing? For example, I'm ordering you that I need your video editing services. So what will you ask for me for such video editing service? For only video, ma'am. When we got video, we will use different software and make the best video.
ओके सो वीडियो मस्ट बी देयर यस मैम और ये एग्जांपल ये भी हो सकते हैं मैम जैसे कि अभी ये जो है ना क्लास फॉर एग्जांपल हु विल नीड सच टाइप ऑफ सर्विस फॉर एग्जांपल आई कैन मेक माय वीडियो क्लिप फॉर माय सेल्फ एंड आई हैव दैट वीडियो व्हाई विल आई गेट योर सर्विसेज यस मैम वीडियोस भी है और साथ में जो है ना ग्राफिक डिज़ाइन भी है ग्राफिक जो है तो यहाँ पे जितने भी अभी जितने भी क्लास के जितने भी स्टूडेंट्स हैं 27 स्टूडेंट हैं इन्होंने अपना बिजनेस प्लान बनाया है तो इन्होंने अपने बिजनेस के लिए बिजनेस कार्ड भी बनाने हैं और उनकी जो है ना मार्केटिंग भी करनी है वीडियोज़ के थ्रू तो उनको उनको कोई प्रोफेशनल जो है ना वीडियो जो मेकर चाहिए वीडियो बनाने के लिए या कोई कार्ड बनाने के लिए कोई प्रोफेशनल चाहिए तो कस्टमर तो यहाँ से ही मिल जाएंगे चले ओके another question is that for example if you are asking me or any other customer for any multimedia content for example you want images you want logos you want videos so that you can perform your video editing task or image editing task in that case how will you make sure that that content is not pirated for example I can download logos from any other company and I can send it to you and you publish your video so don't you think it's a very critical task how will you make sure that they really own such multimedia content which your customer is claiming are you getting my point what I'm trying to say yes ma'am ma'am we will also suggest them to change the content so if we will find if the content or whether the content is matching with any other business entity dekhi beta for example maine aapko documents bhej diye kuch ab wo document ho sakte hain koi exam paper ho sakta hai koi bank ki confidential information ho sakti hai kisi customer ki bahut personal kisi aur ki personal information ho sakti hai maine to aapko bhej diya ki mujhe editing karke de do तो आप कैसे मेक श्योर करेंगे आपको मैं कोई इलीगल काम भी तो करा सकती हूँ वीडियो एडिटिंग के नाम पर हाउ विल यू मेक श्योर दैट कंटेंट बिलोंग्स टू द पर्सन दैट यू आर एडिटिंग कॉपीराइट इश्यू देखेंगे मैम हाँ वही तो आपके ऊपर ही ना कॉपीराइट लग जाए ना आप वीडियो एडिटिंग करके आए और पता चले कि कंपनी आपको सू कर दे पीछे से कोई और ये तो आपने हमारी चीजों कॉपीराइटेड चीजों को इस्तेमाल किया सो एनीथिंग दैट यू हैव कंसीडर्ड टू हैंडल सच टाइप ऑफ इश्यूज यस मैम हम पहले से देखेंगे ना मैम अगर किसी का कॉपीराइट इशू आ रहा है कि नहीं आ रहा है कैसे अगर किसी ने इमेज जो है ना हमें भेजा है तो फिर हम उसको नेट के थ्रू चेक करेंगे वो पहले से पड़ा हुआ है या नहीं ओके Okay, thank you, Suhail Hassan. Anyone wants to ask any question from Suhail? Okay, thank you. Thank you, Suhail. Now, Nasirullah Khan. Yes, ma'am. Musical instrument, online musical instrument selling. Is this what your idea is all about? Yes, ma'am. Okay, how MIS will be associated with your business? Ma'am, इसमें मैंने बताया था कि जो हमारे products होगी वो हम website online जो delivery होगी मतलब मुख्तलिफ areas घरों पे या जो professional offices होगी वहाँ पे पहुँचाएंगे तो इसमें online delivery होगी ma'am. Okay, so for example, I'm a musician and I want to buy some musical instruments from you. Now, in case of musical instruments, what as a customer, I want to know that is your musical instrument that you are selling is well playable or not? What is the voice quality? Is it working in the correct way or not? So for such far distance, How will I make sure about the quality of such type of products and working? मैम पहली चीज़ तो ये है ना कि मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं ना वो ब्रांड्स या कंपनी के
नेम की वजह से ही मतलब क्वालिटी समझी जाती है. तो चूंकि नया बिजनेस होगा तो फिर उसके लिए क्वालिटी मतलब अश्योर कराना कस्टमर्स के लिए ये मतलब सिर्फ नए का मसला नहीं है, पुराना भी हो नया हो इवन आप कहें कि कोई ब्रांडेड चीज हो, पॉइंट ये है कि ये एक ऐसी चीज है. म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स क्यों आपने सोचा कि ऑनलाइन इसका बिजनेस होना चाहिए, ये तो मैं हमेशा चेक करके लूंगी ना. अगर आप सितार बेच रहे हैं तो मैं सितार की तस्वीर देखकर तो सितार को पसंद नहीं करूंगी. अगर आप तबला बेच रहे हैं तो मैं उसकी पिक्चर की बुनियाद पर तो उसको पसंद नहीं करूंगी ना. मैम इन ये चीजें ऐसी है ना, इनके मतलब जो टाइप्स होती है वो सारी सिमिलर होती है, मतलब वो क्वालिटी को कंपनी ही चेक करेगी. आपने इसके बारे में थोड़ी सी मार्केट रिसर्च की? यस मैम थोड़ी बहुत की है. तो आप मुझे अच्छा बताएंगे कि एक अच्छा सितार कैसा होता है? मैम इतने तो नहीं किए लेकिन मतलब जो पाकिस्तान में बनती है वो मैं मोस्टली आउटसोल्ड में ही बनती है, तो मतलब वो जो हम पाकिस्तान में जो यूज हो रही है वो घरों पे कोई प्रॉपर इसके मतलब आपके घर में बेटा कोई बच्चा है? नहीं है. यस मैम है. कभी बच्चों के लिए आपने गिटार खरीदा है? मैम बच्चों के लिए मतलब गिटार नहीं खरीदा लेकिन पियानो वगैरह लेके आते हैं घर. चलें पियानो भी आपने, पियानो से भी आप एग्जांपल ले सकते हैं इवन गिटार से भी के बच्चों के लिए चीजें जो मिलती हैं बाजार में दिखने में वो बिल्कुल पियानो लग रहा होता है, दिखने में वो बिल्कुल गिटार लग रहा होता है. ठीक है, अगर मैं उसकी पिक्चर लेके वेबसाइट पर लगा दूं तो देखने वाले को वो गिटार या पियानो या तबला ही लगेगा. बट जब क्योंकि वो टॉय होता है ना, उसको जब हम यूज करते हैं तो हम पता चलता है कि नहीं एक्चुअली ये उस तरह का साउंड नहीं प्रोड्यूस कर रहा जो कि एक प्रॉपर गिटार को करना चाहिए या एक वायलिन को करना चाहिए. तो बहुत सारी चीजें होती हैं जो यूज करके ही पता चलती हैं कि काम सही कर रही हैं, ऐसा है या नहीं है? Yes, तो पिक्चर से आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? कोई कस्टमर आपसे क्यों खरीदेगा, वो तो फिजिकल शॉप पे उसको टेस्ट करके लेगा. मैम अब फिजिकल तो मोस्टली अवेलेबल है लेकिन मैंने ये कहा ना कि ये कंपनी जब मैं स्टार्ट करूंगा तो कंपनी के ब्रांड की वजह से ही लोग मतलब इसको प्रेफर करेंगे. ओके चलें ठीक है. कोई और क्वेश्चन इनसे करना चाहे? ठीक है, थैंक यू नसीरुल्ला. थैंक यू मैम. ठीक है वजाहत. यस मैम. वजाहत आप अवेलेबल हैं बेटा? आपका भी जो वीडियो है वो मैं ऑनलाइन ही चला सकती हूँ, मेरे पास स्टोर नहीं हो पाई है क्योंकि वो फॉर्मेट ओपन डिस्मेन ना लगा सम. तो आप मुझे थोड़ा सा जल्दी से बता दें कि आपका क्या था बिजनेस आइडिया. यस मैम, मेरा जो बिजनेस आइडिया था वो रेस्टोरेंट और फास्ट फूड का था. ओके तो व्हाई दिस टाइप ऑफ आइडिया फॉर एन एमआईएस बिजनेस प्लान? यस मैम, चूँकि वहाँ पे जो रेस्टोरेंट का जो ट्रेंड है वो ज़्यादा है और फास्ट फूड वहाँ पे है नहीं, तो इसलिए मैंने सोचा ये ज़्यादा अट्रैक्टिव वहाँ पे हमारे रीजन में मैं कर लूँ. मैं कहाँ लिखा है, कहाँ बताया आपने, बताया प्रेजेंटेशन में बताया मैम. चलें मुझे बताएं कि हाउ दिस बिजनेस इज बेस्ड ऑन एमआईएस. यस मैम, एमआईएस बेस इसलिए क्योंकि हमारे जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है जैसे अकाउंटिंग बुक कीपिंग और जो डेली बेस्ड ट्रांजैक्शनल सिस्टम और ऑपरेशनल मैनेजमेंट सब एमआईएस बेस हो गया. और उसके अलावा जो हमारी जो वेबसाइट है और मार्केटिंग स्ट्रेटजी है वो भी एमआईएस बेस, इसलिए कि हमने जो सोशल मीडिया मार्केटिंग की थी फेसबुक और इंस्टाग्राम वेबसाइट को पेज बना के उसको इंटीग्रेटेड किया गया था हमारी वेबसाइट से जो हमने बिजनेस वेबसाइट बनाई थी, तो कस्टमर वहाँ से डायरेक्ट फूड और फास्ट फूड वहाँ से डायरेक्ट मतलब ऑर्डर कर सकते हैं, तो इसलिए ये हमारे स्पेस से रिलेटेड. बेटा वेबसाइट आप कर्दू के लिए या किसी स्पेसिफिक रीजन के लिए यू आर डेवलपिंग सर्विस,
and then you are putting it on a website. Website is publicly available to international community. So how will you make sure that you will be able to handle such huge audience? Why are you making such type of website? यस मैम, ये चूँकि हमारे जो मेरी जो बिज़नेस प्लान थी उसकी जो लॉन्ग टर्म गोल में ये शामिल थी, जो मैंने जो स्टार्टअप लिया था उसमें तो सिर्फ सोशल मीडिया मार्केटिंग ही थी कि जिसमें आप अपना सोशल मीडिया जो बिज़नेस पेजेस बनेंगे उसके थ्रू ही आप मतलब अपने बिज़नेस को प्रमोट करेंगे। जो लॉन्ग टर्म आपकी जो गोल होगी उसमें आपकी वेबसाइट होगी और उसमें गूगल एडवर्टाइजमेंट और ये चीज़ें होगी, तो ये एक लॉन्ग टर्म जिसको आप कह सकते हैं। लॉन्ग टर्म अभी से वेबसाइट तो आप कह रहे हैं ना कि MIS इन्वॉल्वमेंट देगी कि वेबसाइट के थ्रू सब कुछ मैनेज हो रहा होगा, तो इज इट अ गुड ऑप्शन टू यूज अ वेबसाइट फॉर दिस पर्पस व्हेन द सर्विस इज कन्फाइंड टू अ स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया? तुम बुकिंग कर सकते हो यस मैम, क्योंकि ये जो है ना मैम, ये एक्सपेंशन स्ट्रेटजी में मतलब आप फर्दर इसको एक्सपेंड अगर करना चाहें तो मतलब आप दूसरे सिटी से भी इसकी सर्विस को एक्सपेंड करेंगे तो ये एप्लीकेबल होगा एज पर मी। चलिए, गुड वर्क वजाहत। एनीवन वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन फ्रॉम वजाहत? थैंक यू वजाहत। अगर आप इसकी मुझे कन्वर्टेड फाइल भेज देंगे, जितने लोग जिनका WebM फॉर्मेट में है, अगर वो मुझे MP4 फॉर्मेट सेंड कर देंगे तो मेरे लिए बड़ा आसानी हो जाएगी, क्योंकि ये WebM फॉर्मेट जो है वो मैं कहीं उसको शेयर नहीं कर सकती। बाकी मैंने देख लिया आपकी प्रेजेंटेशन, थैंक यू। मुनीर अब्बास। यस मैम, ऑनलाइन क्लीनिंग सर्विस? यस मैम। थोड़ा बताएंगे बेटा एक लाइन? यस मैम, इसमें ये है कि मैं जो है ऑनलाइन क्लीनिंग सर्विसेज प्रोवाइड करूँगा हाउस होल्ड्स और ऑफिसेज को। तो मार्केट में ये है कि ट्रस्टवर्दी वर्कर्स बहुत कम मिल रहे होते हैं, तो जिनकी वजह से ऑफिसेज और जितने भी इंटरनेशनल ऑफिसेज है वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो स्वीपर्स होते हैं, उनकी फायरिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये प्लान बिजनेस आइडिया बनाया हुआ है मैम। ओके, पहली बात तो वो आपने बता ही दिया कि एवरी ऑफिस and most of organizations and household have their personal cleaners, but you are saying that you are giving such type of service online, and you are claiming that the service you are giving will be more trustworthy. For example, if I have a personal cleaner at my home, or if an organization like Sakhar IBA or any other office have their personal cleaner as an employee, would I trust that sweeper more, or your outside a sweeper more who is going from one company to another company, who is working today in one office, next day another office? How can you say that you are giving trustworthy workers? Yes ma'am, isme jo mere jo employees honge, jo workers honge, wo region wise honge। अब जो सखर आई बी ए है, सखर आई बी ए के लिए स्पेशल होंगे, वो सिर्फ और सिर्फ यहीं पे काम करेंगे, सखर आई बी ए के अंदर ही काम करेंगे, और जितने भी सर्विस होंगे वो मतलब ट्रस्टवर्दी होंगे, और अगर उनसे कोई भी मतलब गलती होती है, कोई भी आई बी ए की जो है ना डिमेज होती है, तो उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल होंगे। और यहाँ पे अगर ऑब्जर्व किया जाए तो अगर हॉस्टल में हम रहते हैं तो वहाँ पे तकरीबन जो है ना 2-2.5 सालों में 4-5 स्वीपर्स को जो है ना वो फायर किया गया है। ये फायर किया इसलिए किया कि मतलब क्योंकि वो सिक्योर नहीं करते चीज़ों को, वो उनके ऊपर जो है ना क्लेम बच्चे क्लेम करते कि ये हमारी चीज़ों का शेयरते हैं, फिर जो है ना इस वजह से उनको फायर किया जाता है, तो वो रीजन वाइज मैं डिस्ट्रीब्यूट करूँगा मैम। सो व्हाट स्ट्रेटजी विल यू फाइंड या अप्लाई टू फाइंड सच टाइप ऑफ ट्रस्टवर्दी वर्कर्स दैट
an organization like Sakhar IBA or any other person cannot find such type of people, and you will be able to find such trained employees. How practical is that? मैम जो एम्प्लॉयज होंगे उनकी जो है ना बाकायदा ट्रेनिंग होगी, प्रोफेशनल ट्रेनिंग होगी, और वो जो ट्रेनिंग होगी वो मतलब आई बी को पता चलेगा कि मतलब ये ट्रेंड वेल ट्रेंड वर्कर्स है, एम्प्लॉयज है, तो वो उनको रखेंगे, तो वो अपने जो है ना वो सर्विसेज मुझसे लेंगे. ओके, सो व्हाट विल बी द मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स व्हिच यू विल रिक्वायर to be hired as a cleaner in your company? Ma'am, generally yahi hoga ki unki jo hai na qualifications to dekha nahi ja sakta sweepers ki, to jitne bhi sweepers hain unko jo hai na ek platform pe jama karke unko training di jayegi, aur unko jo hai na wo training dene ke baad unko fir jo hai na job diye jayenge, unko services unko diye jayenge, different region mein jo hai na unko distribute kiya jayega. Okay, unique idea, good work. Anyone wants to ask any question from Munir? Excellent. Thank you, Munir. Ma'am, I have question, ma'am. Yes, yes, please, Sherry. मुनीर का आइडिया माशाल्लाह बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें मसला ये है मैम कि हर पाकिस्तान में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, यून के मैम हाउस होल्ड भी वहाँ पर है, तो वहाँ पर हर जगह उन्होंने स्वीपर खुद रखे हुए हैं, तो ये बिजनेस कैसे सक्सेस होगा क्योंकि हर जगह पर स्वीपर उनके अपने ही हैं लोगों के? तो जी सही भाई, आपका क्वेश्चन जो है ना सही है, वो इसलिए रखेंगे क्योंकि जो है ना उनको पहले से ऐसी सर्विस मार्केट के अंदर नहीं मिल रही है, कि ऐसा कोई भी कंपनी पाकिस्तान के अंदर अभी तक काम नहीं कर रही है, सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी काम कर रही है जो कि सिटी क्लीन के नाम से लाहौर में काम कर रही है, और लाहौर के अंदर जितने भी मेजोरिटी के जो स्कूल्स है और ऑफिसेज है और जितने भी जो है ना बैंक्स है, वहाँ पे उनके एम्प्लॉयज़ और वर्कर जाके काम कर रहे होते हैं, तो मैंने ये चीज़ जो है ना वहाँ पर ऑब्जर्व की थी, इसीलिए मैंने ये चीज़ जो है ना उसमें अपना बिजनेस प्लान बनाया हुआ है. ओके गुड. चलें जी, थैंक यू मुनीर. नवाजिश को आपका आइडिया पसंद आ रहा है, ठीक है, आइडिया वाकई अच्छा है, गुड वर्क. मोहम्मद तारिक, can you please summarize your idea for me? Tariq, are you available? Mohammed Tariq, I think he's not. Okay, Zulfikar. मैम जुल्फ़िकार असल में सफ़र पे, तो वो आज इस्लामाबाद से सखर आ रहे हैं, तो इसीलिए वो क्लास नहीं ले रहे. तो ये सेशन बेटा दोबारा तो नहीं होगा, ठीक है, ये उनकी अपनी पर्सनल चॉइस है, वो नहीं है. अच्छा, आफ्टर जुल्फ़िकार मोहम्मद मेहरान. मैं मेहरान भाई की दूसरी क्लास जी, उनका भी कोई प्रॉब्लम है? इनकी दूसरी क्लास है मैम, सीनियर ही है. अच्छा चले, प्लान तो इनका बड़ा अच्छा था, क्वेश्चंस थे मुझे इनसे, बाकी बिजनेस प्लान इनका अच्छा है, प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी है, और इसलिए बहुत जरूरी था कि ये बेटा अब इस वक्त मुझे इस स्टेज पर ब्रेक देना सही नहीं लग रहा, 5 बजे तक क्लास खत्म हो जाएगी, तो आप 5 बजे के बाद नमाज पढ़ सकते हैं,
आज के दिन, वैसे तो मैं आपको हमेशा नमाज ब्रेक देती हूँ, लेकिन आज के दिन में जो है बस आप ये सेशन ख़त्म होने के बाद ही पढ़िएगा। हाँ, जिनकी जिनका क्वेश्चन आंसर हो चुका है, अगर वो नमाज पढ़ने जाना चाहें तो वो जा सकते हैं। बाकी ये है कि जुल्फ क्या नाम था इनका, मोहम्मद मेहरान, इनका नुकसान होगा आज की क्लास अटेंड ना करने से। मेहरान मेहरान भाई की क्लास है मैम, रिटेल मैनेजमेंट की, तो मुझे पहले तो ये बात नहीं बताई गई ना, मुझे कैसे पता क्या करूँ मैं, क्योंकि मैं अभी दोबारा दोबारा नहीं सेशन ले सकती, मेरे लिए अपने कुछ प्रॉब्लम है। बहरहाल ठीक है, अच्छा था इनका काम, बहुत अच्छा है, इनको मेरे कमेंट्स दे दिएगा, काम मुझे बहुत अच्छा लगा, लेकिन हाँ अवेलेबल होते तो इनसे कुछ क्वेश्चन आंसर लिए जा सकते थे। मोहम्मद जुबैर, यस मैम, जुबैर अवेलेबल है, ठीक है, यस मैम आई एम अवेलेबल। अच्छा काम है, बहुत बेहतरीन आपकी प्रेजेंटेशन है, थोड़ा सा मैं ऑन करूं, कमेंट्स मैंने लिखे, मैं याद करूं क्या था। ओके हाँ, ये ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म की आप बात कर रहे थे, स्मार्ट लर्निंग। ओके, सो यू आर प्रोवाइडिंग अ सर्विस लाइक कोर्सेरा और एडेक्स दैट यू विल गिव ऑनलाइन ट्रेनिंग एंड ऑनलाइन एग्जाम्स एंड सर्टिफिकेशन, सेम? यस मैम, समथिंग सिमिलर। व्हाट इज डिफरेंट? What I have got incorrect? Yes, ma'am. You are quite correct. The difference is as far as comparative advantage is concerned. So I will be differentiating my business by providing some things that are not included in Coursera or edX like this. Okay, I will be providing cheaper premium. Yes, ma'am. So you are providing. At first, as this is the startup. Yes, ma'am. Please complete your point. Yes, ma'am. Ma'am, I was saying that I will differentiate my business by looking at the following points that are available on the screen. At first, as this is the startup of my business, I will be coming up with some cheaper premiums. This will ensure the customer trust. I will mark my place in the hearts of the customers. So this is something new and we are getting it at relatively cheaper price than others. So why not to register in this course or on this website? So by providing easy access, ma'am, कभी कभार ऐसे होता है कि जो Coursera है या कोई different जैसे जो platforms होते हैं वो बहुत ही hectic process होता है registration करने का। वो आपसे अपनी email भी मांगते हैं, मतलब बहुत सी ज़्यादा information required होती है। लेकिन मेरी जो अपना जो website होगी वो smartlearning.com, उसमें ये होगा कि मैं just एक आपकी मतलब email ID मांगूंगा, that's it, और आपको जो है ना वो पर्सनल एक फोन नंबर देना पड़ेगा, उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। अगेन आप बाय टाइम एंड अगेन आपको रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है कि मैं जो है ना इजी एक्सेस प्रोवाइड करूंगा अपने कस्टमर्स को। ओके, वो तो मैं आपकी बात समझ गई। मेरा यही सवाल था जो मैं लिख के बैठी हूँ आपसे कि सर्विस आपकी है लाइक कोर्सेरा, और आपको अंदाजा है कि कोर्सेरा इतना एक्सपेंसिव क्यों है, या जैसे कि आपने कहा कि कोर्सेरा जो है वो या इस तरह की वेबसाइट जो है वो बहुत ज्यादा आपसे रजिस्ट्रेशन मांगती हैं और बहुत ज्यादा उनकी फॉर्मेलिटीज बहुत ज्यादा होती हैं, आपको क्या लगता है क्यों है ये सब? एक्चुअली जो मेन रीजन है वो मेन रीजन ये है, ये आपको मैं खुद ही बता देती हूँ। एक्चुअली जो क्वेश्चन भी मेरा आपसे यही है कि इन इस तरह की सर्विसेज की जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है ना वो उनकी एक तो सिक्योरिटी है कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने आपसे एक कोर्स किया है और मुझे आपने सर्टिफाई किया है किसी कोर्स के लिए, मुझे आपने कहा है कि हाँ इन ये पर्टिकुलर डिग्री या ये पर्टिकुलर सर्टिफिकेट आपको मिल गया है, तो अब मैं उसको अनफेयर वे में यूज़ ना करूँ, मैं उसको उसकी रेप्लिकेटेड उसकी कॉपीज ना बना दूँ। उसकी सबसे पहली जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो उसकी अथॉरिटी होती है, उसकी ऑथराइजेशन होती है, नंबर वन। और नंबर टू वो इसलिए इतना एक्सपेंसिव होता है कि वहाँ पर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी होती है, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोई Coursera पे इस तरह की सर्विस पे कोर्स करने जाती हूँ तो मुझे वहाँ पर जो कंटेंट मिलता है, जो बुक्स मिलती हैं और जो भी मटेरियल मिलता है वो हाईएस्ट क्वालिटी का होता है। तो जब आप सिक्योरिटी मेंशन करना चाहते हैं, इंश्योर करना चाहते हैं, और जब आप क्वालिटी इंश्योर करना चाहते हैं तो आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं।
आप कैसे चीपर करेंगे? अगर आप चीप करेंगे तो इसका मुझे तो मतलब ये लग रहा है कि आप सिक्योरिटी को और क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो. नो नो मैम, मैम सिक्योरिटी और क्वालिटी वही रहेगी, क्योंकि जैसा कि कहा जाता है जब भी आप किसी मार्केट में एंटर होते हो तो आप कस्टमर्स को, कस्टमर्स मतलब आपको ये क्रिएट करना है कि आप उनको प्रॉफिट सेल कर रहे हो जब आप स्टार्टअप कर रहे हो अपने बिजनेस का, ना कि बेनिफिट, आप उसको बेनिफिट्स दे रहे हो. तो मतलब मैं चीपर प्राइस पे अपने कोर्स जो है वो सेल करूंगा, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होगा, ये कुछ कुछ अरसे के लिए होगा ताकि मेरी जो पर्सनैलिटी है वो मार्केट में क्रिएट हो जाए, उसके बाद फिर तो मैं अपने आप से मार्केट को अप डाउन कर सकता हूँ. चलें, प्राइस आप कह रहे हैं कि आप बाद में बढ़ा लेंगे, लेकिन सिक्योरिटी का क्या करेंगे? सिक्योरिटीज वही कंसर्न है मैम, जैसे बाकी ऑनलाइन कोर्सेज कह रहे हैं ना, सिर्फ ईमेल एड्रेस मैं लूंगा और उसकी बुनियाद पर जो है मैं सब कुछ डिसाइड कर लूंगा, तो अगर मैं सिक्योर उसको अनफेयर तरीके से यूज करना चाहूं तो मैं फिर क्या? मैम ईमेल यूज करके फिर बाद में मैं उनका फोन नंबर भी लूंगा और फोन नंबर के थ्रू सारी उनकी डेटा मेरे पास पड़ी हुई होगी, उनकी डेटा मैं आप मतलब जैसे ही वो कोर्स में रजिस्टर होंगे पहले पहले मैं लिख दूंगा कि भाई आपकी जो डेटा है वो रजिस्टर्ड है और मतलब किसी दूसरे पर्पस के लिए यूज नहीं की जाएगी. ठीक है, चले, आइडिया आपका अच्छा है, लेकिन इसमें बहुत सारे जब आप प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने पे आते हैं तो कंसर्न है बहुत इम्पोर्टेंट. यस मैम. अच्छा, एक और चीज आपने ये कही है कि बुक्स भी आप आपका एक रेवेन्यू मॉडल ये होगा कि यू विल सेल ऑनलाइन बुक्स. ठीक है, ऐसा है ना? यू नो आप भी स्टूडेंट हैं, इवन आई एम इन द फील्ड ऑफ एकेडमिक्स, वी नो दैट मोस्ट ऑफ द बुक्स, मोस्ट ऑफ द कंटेंट ऑनलाइन इज अवेलेबल पायरेटेड ओनली. फॉर एग्जाम्पल बुक्स ऑफ ऑल कोर्सेज एंड एवरी ऑथर pirated version is already available on internet. In that situation, who will purchase your online books? एक मिनट बेटा, एक मिनट के ब्रेक. इसका मैंने ये रखा है. Yes. ओके, सॉरी बेटा, सॉरी जी. क्वेश्चन मैं आपसे कर चुकी थी जुबैर, आप प्लीज को आंसर. यस मैम. मैम एज फार एज योर क्वेश्चन इज कंसर्न, ये जो मैं जो ई बुक्स हम जो सेल करेंगे
वो हमारे जो अपने एम्प्लॉयज हैं, जो हमारे टीचर्स होंगे या हमारे जो स्टाफ होगा, जो ऑपरेशनल स्टाफ, जो हमारे मतलब कंटेंट वगैरह क्रिएट कर रहे होंगे, वो कंटेंट हम अपने हिसाब से बनाएंगे और किसी भी मखसूस टॉपिक्स को लेके, मखसूस कोर्स या किसी बुक को लेके उस हिसाब से हम अपने नोट्स बनाएंगे और उस नोट्स की जो है ना वो हम मार्केट करेंगे पर्टिकुलर सोशल मीडिया के अपना प्लेटफॉर्म यूज करके, फिर वहां से हम जो है वो सेल करेंगे, मतलब ई बुक्स होंगे लेकिन इन द फॉर्म ऑफ नोट्स। मैं मतलब इस कॉन्टेक्ट में बात कर रहा था। ठीक है, मतलब वो फॉर सेल तो होंगे ना? यस मैम। तो वो फॉर सेल होंगे, फॉर एग्जांपल आई एम योर कस्टमर और मैं आपसे एक दफा वो खरीद लेती हूँ, तो फिर तो मैं उसको पब्लिकली वैसे ही अवेलेबल कर दूंगी ना पायरेटेड, तो उसके बाद वो आपसे कौन खरीदेगा? मैं ये कह रही हूँ। यस मैम, पायरेसी इशू होता है सबके। अब ये जो ई बुक्स हैं, यस मैम, यस मैम, ये फिर मैं अपना इसकी मार्केटिंग करूंगा ई बुक्स की। वो मतलब जो भी अगर एक बंदे ने खरीद कर लिया है, वो मतलब किसी भी पर्टिकुलर मखसूस दिन के लिए उसके पास होगा। मतलब कोई बंदे होते हैं जो पे नहीं करते, जो पे नहीं करेंगे मतलब उनके हिसाब से वो कोर्स चला जाएगा उनके हाथ से, लेकिन अगर वो पे कर रहे हैं तो मतलब वो किसी मखसूस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के मतलब उसके लिमिट तक उनके पास होगा और फिर वो वहां से चला जाएगा। सही सही, चले, थैंक यू, गुड वर्क, आइडिया आपका बहुत अच्छा है, थोड़ी इस पे वर्किंग और करने की जरूरत है। क्वेश्चन जुबैर से कोई और पूछे? बाकी आपने प्रेजेंट बहुत अच्छे तरीके से किया है और आपकी प्रेजेंटेशन भी अच्छी है और प्लान मैंने अभी आपका रीड नहीं किया, डेफिनेटली प्लान भी अच्छा होगा, लेकिन पीपीटीज आपकी बहुत अच्छी है और आइडिया भी आपका अच्छा है, इनोवेटिव है। ओके मैम जी, कोई क्वेश्चन पूछ रहा है जुबैर से? चले, अब है हमारे पास हुज़ैफ़ा। यस मैम। हुज़ैफ़ा, प्लीज अपने वर्ड्स में दोबारा एक दफा समराइज कर दें अपने प्लान को। जी मैम, बेसिकली जो आइडिया है वो मेरा क्लोथिंग ब्रांड से रिलेटेड है और उसमें जो मैंने एडिशनल कुछ क्लोथिंग के रिलेटेड एक्सेसरीज भी डाली हुई, जैसे कि बैग्स हो गई, क्लोथ्स हो गई, ये वगैरह, और बाकी जो उसके लिए सेलिंग के लिए जो है बेसिकली वो दो प्लेटफॉर्म्स हैं, एक फिजिकली और एक ऑनलाइन है। ठीक है, तो इतना कंपटीशन है क्लॉथ मार्केट में, तो इतने सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं और इतनी सारी सर्विसेज अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल मैं ही एक सेलर हूँ, मैं एक बायर हूँ, तो मैं क्यों आपसे खरीदूँ? मुझे तो ट्रस्ट ही नहीं होगा आप पर जब आप नए आए मार्केट में। जी मैम, काफ़ी जगहों पे ऐसा होता है कि क्लोथिंग हमें भी पता है काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन हमें ये भी पता है कि वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स हमें दे रहे हैं, लेकिन जो मेन इशू है वो हमारे पास प्राइस का है। तो ऐसा कैसे होगा कि आप अच्छी क्वालिटी कम प्राइस में दे दें? मैं कैसे यकीन करूं? मैम तो उसके लिए मैंने शो कराया है कि हम अपने जो प्रोडक्ट हैं, जो बेसिकली हमारा जो क्लोथ्स हैं, हम वो खुद ही प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, मतलब आप कह रहे हैं ना कि वो क्वालिटी है, मैं तो जब उसकी प्राइस सुनूंगी कि कम है, मैं कहूंगी नहीं भाई क्वालिटी खराब हो गई, ऐसे ही होता है ना, हम ऐसे ही जज करते हैं। बिल्कुल मैम, जज तो ऐसे ही करते हैं, लेकिन फिर उसके लिए आप शॉप्स विजिट कर सकते हैं, स्टोर। ठीक है, मतलब आपके प्लान में, आपकी प्रेजेंटेशन में ऐसी कोई बात नहीं है कि जिसको देख कर मैं यकीन कर लूँ कि हाँ उसकी क्वालिटी वाकई अच्छी होगी। चले, MIS क्या कैसे इस्तेमाल हो रहा है आपके बिजनेस में? जी मैम, MIS जैसे मैंने बताया था अपने बिजनेस प्लान में कि जैसे कोविड सिचुएशन की वजह से जो हमने अपना प्लेटफॉर्म है, अभी हमने बेसिकली हमना अपना नया नया बिजनेस वो स्टार्ट किया था, अभी स्टार्ट ही किया है, तो हमने कोविड सिचुएशन की वजह से अपना वो जो प्लान है वो हमने शिफ्ट कर दिया है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की तरफ। तो जाहिर सी बात है उसके बियॉन्ड हमारे पास जो मैनेजमेंट टीम्स वर्क कर रही हैं, जो कि डेटा को एक्सेस करेंगी, जो हमारे कस्टमर्स होंगे। तो अभी अभी हालांकि इससे आपका प्लान पढ़ के कोई समझ सकता है कि यू ऑलरेडी हैड अ बिजनेस, फिजिकल बिजनेस अवेलेबल ऑफ ऑनलाइन क्लॉथ, ऑफ फिजिकल क्लॉथिंग स्टोर, एंड ड्यू टू द पेंडेमिक सिचुएशन ऑफ COVID-19 यू आर स्विचिंग योर फिजिकल मोड ऑफ बिजनेस टू ऑनलाइन, ऐसे ही? जी मैम। सो
in this particular situation, when you are on an emergency basis switching your business to an online mode, you need some MIS on emergency basis. So in that situation, what type of software development and life cycle will you use? Life cycle, ma'am, software? We had studied so many software developmental models, MIS, in building MIS chapter. We had studied many business models and business software developmental life cycles, and each life cycle with respect that in what situation that life cycle and that software developmental approach is applicable. So in your particular case, in case of this business, which strategy will be applicable? जी मैम, मैंने सॉफ्टवेयर का तो कोई ज़्यादा वो डिफाइन नहीं किया, लेकिन मैंने उसमें अपना एडिशन ये किया है कि जैसे हर किसी ब्रांड्स के जो सॉफ्टवेयर होते हैं जस्ट लाइक उसी तरह का होगा कुछ, लेकिन जो मैंने एक उसमें इनोवेटिव थिंग या जो इनोवेटिव मैंने वो जो चीज़ अपने सॉफ्टवेयर में एड की है वो मैंने 3D कैमरा क्लिकिंग की है, जिसका मतलब ये है कि अगर कोई भी कस्टमर अपने हमारे जो क्लोथ्स हैं उसको परचेज करना चाहे तो वो उधर राइट साइड पे सेल्फी क्लिकिंग का ऑप्शन होगा, उसको देखकर मतलब वो आइडिया लगा सकता है कि वेदर द पर्टिकुलर ड्रेस विल फिट एट देम और नॉट। ओके, लेकिन कोई लाइफ साइकिल, दैट्स एन इनोवेशन, गुड वर्क, गुड आइडिया। एनी अदर वन वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन फ्रॉम हुज़ैफा? ओके, थैंक यू हुज़ैफा, thank you very much. Okay, I think all the candidates are done. Binesh, Hasnan, Hassan Sadiq, Huzaifa, Ikra, Mohammed Zubair, Mohammed Sharif, Munir, Nawazish Ali, Suhail, Sumaira, Simran, Tanzeel Aman. Question answer session have been done. Okay, yes. Yes, ma'am. Okay, so I believe all the candidates are now done with their question answer session. With this, we reach to the conclusion of our course and the conclusion of business plan activity. So, first of all, thank you very much for making this session successful and coming in this reschedule session. Final ka pattern beta, jaise aapne first minute mein dekha tha kuch scenario based question aur kuch direct explanation related questions. Dekhe, agar aap final exam ke bare mein samajhna chahte hain, सबसे पहला तो मैं आपको यही बता चुकी हूँ कि जब भी आप फाइनल एग्ज़ाम की तैयारी करने बैठे MIS में स्पेसिफिकली, लेकिन वैसे किसी भी कोर्स के अंदर, तो जब आप करने बैठते हैं, मैं एक मिनट थोड़ा सा आपके सामने, तैयारी करने का क्राइटेरिया एक्चुअली होता है सबसे पहले तो आपकी कोर्स आउटलाइन, जो कि मैंने अपडेट कर दी है, जो आपके फाइनल एग्जामिनर के पास गई है कोर्स आउटलाइन, वो यही गई है, ये जो अपडेटेड है। अपडेटेड आउटलाइन के अंदर आप देखेंगे तो लास्ट चैप्टर बिजनेस इंटेलिजेंस है, तो जो मैंने एग्जामिनर के पास फाइनल एक्सटर्नल को आपका जो आउटलाइन भेजी है उसके अंदर लास्ट टू चैप्टर्स जो कि मैंने एक्सक्लूड किए हैं कोर्स आउटलाइन से, वो कोर्स आउटलाइन के अंदर डाली नहीं, ये कोर्स आउटलाइन आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर के पास गई है, ठीक है। अब ये कोर्स आउटलाइन आपके पास ऑनलाइन मोड के नाम से अवेलेबल है आपके LMS पर। जब आप LMS खोलते हैं तो LMS में आपके पास दो आउटलाइंस हैं, एक आउटलाइन तो फिजिकल मोड वाली है और एक दूसरी आउटलाइन जो है वो मैंने अपडेटेड कोर्स आउटलाइन फॉर ऑनलाइन मोड, तो ये अपडेटेड कोर्स आउटलाइन जो है ये मैंने भेजी है एग्जामिनर को। आप ये वाली आउटलाइन अपने सामने खोलें और आप देखें कि आपको हर क्वेश्चन जो है वो अच्छी तरह से हर टॉपिक क्लियर है या नहीं,
ठीक है, पेपर बेटा एक ही होगा, डिफरेंट नहीं है, पेपर दोनों के कंसेंसस से बना है, हाफ ऑफ पेपर मैंने बनाया है और हाफ ऑफ पेपर सर निसार ने बनाया है, 50-50%, लेकिन क्योंकि पूरा पेपर मैंने गो थ्रू कर लिया है और उससे मुझे आइडिया है कि जो चीज़ें मैंने डाली हैं फॉर श्योर वो बी सेक्शन में कवर हुई नहीं, हमने काफ़ी डिस्कशन करने के बाद पेपर बनाया, और जो सर ने डाली है 50% पेपर के अंदर चीज़ें वो मैंने आपको फॉर श्योर कवर कराई हैं। तो ऐसा कोई भी कॉन्टेंट हमने पेपर में नहीं ऐड किया है कि जो कॉन्ट्रोवर्शियल है, कि जो मैंने नहीं कवर कराया, सर ने नहीं कवर कराया, हमने कंसेंसस के साथ पेपर को बनाया एक तो, ठीक है। उसके अंदर आपको तैयारी के लिए कोर्स आउटलाइन के एक एक टॉपिक को एक तो बुक से, अगर आपको बुक अच्छी लग रही है या बुक अच्छी नहीं लग रही है तो किसी भी इंटरनेट सोर्स से कहीं से भी आपको इन टॉपिक्स को पढ़ना है, इन टॉपिक्स को पढ़ना है दो कॉन्टेक्स्ट पे। एक कॉन्टेक्स्ट में तो पढ़ना बहुत ही आसान है, एक कॉन्टेक्स्ट में आपको ये पढ़ना है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा है ईडीआई, तो आपको पता होना चाहिए ईडीआई क्या है। अगर आपसे सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछ लिया जाए, बेटा मैं आप लोगों के क्वेश्चन ले रही हूँ लेकिन पहले मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूँ, जो आपके 50% क्वेश्चन हैं वो स्ट्रेट अवे कि व्हाट इज फॉर एग्जांपल डिस्कस एक्सप्लेन, तो फॉर एग्जांपल ईडीआई अगर आ जाता है या ईआरपी आ जाता है या कॉम्प्लीमेंट्री एसेट्स आ जाते हैं, किसी के बारे में भी व्हाट इज एक्सप्लेन करके कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको एक्सप्लेन कर सके। तो आपका तैयारी का पहला ऑब्जेक्टिव तो ये होना चाहिए कि आपको हर टर्मिनोलॉजी जो है एमआईएस से रिलेटेड वो क्लियर है। दूसरी बात यह है कि अगर आपको टर्मिनोलॉजी क्लियर है तो 50% जो बाकी हाफ ऑफ पेपर है वो है सिनेरियो बेस्ड, इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड आपको कोई सिचुएशन दी जाएगी और उस सिचुएशन से रिलेटेड आपसे कोई सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। पहले बेटा मैं आप लोगों के क्वेश्चन बिल्कुल ले रही हूँ लेकिन पहले मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूँ, तो यही तमाम टॉपिक्स, इन तमाम टॉपिक से अपने आप को सोच के कि भाई आप किसी सिनेरियो को डील कर सकते हैं या नहीं, और उसी पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए मैं लॉर्डन वाली बुक रेफर करती हूँ क्योंकि उसमें जितने भी हमने टॉपिक्स पढ़े ना हर टॉपिक से रिलेटेड सिनेरियोज मौजूद हैं, उन सिनेरियोज को जरूर रीड कर लें। जाहिर है डेफिनेटली सेम टू सेम वो सिनेरियो तो नहीं आएगा लेकिन कोई ऐसा सिनेरियो आ सकता है और उसमें आपसे पूछा जा सकता है कि ये सिचुएशन में आप किस तरह से परफॉर्म करेंगे। तो 50% ऑफ द पेपर जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन वाला है और 50% पेपर जो है वो सिनेरियो बेस्ड है कि आपसे किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में आपको खड़ा करके आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि ऐसी सिचुएशन में आप क्या डिसीजन लेंगे। इसके अलावा डॉक्यूमेंट राइटिंग क्योंकि हमारा बहुत मेजर ऑब्जेक्टिव है, एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूँ आपके क्वेश्चन लेने से पहले कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कोर्स लर्निंग आउटकम्स, ठीक है, कि मुझे क्या मेरे आउटकम्स क्या एक्सपेक्टेड हैं कि जब आप एमआईएस पास करके जाएंगे तो आपके अंदर क्या चीज़ें अवेलेबल होंगी। तो उनमें पहली चीज़ तो ये कि आपके अंदर इतनी नॉलेज अवेलेबल होगी कि आप बिजनेस नॉलेज और कंप्यूटर इंटीग्रेशन ऑफ बिजनेस नॉलेज जो है वो आपको मौजूद होगी। तो आपको इस तरह के अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि आपको ये नॉलेज है कि बिजनेस और कंप्यूटर किस तरह इंटीग्रेटेड होता है, बिजनेस प्लान और प्रेजेंटेशन करने की एक्टिविटी से। अब पहला ऑब्जेक्टिव तो 100% मुझे नहीं लगता कि आपको ऐसा होगा कि आपको नहीं पता है कि कौन सी चीज़ बिजनेस में कहाँ इंटीग्रेटेड होती है। आज भी मैंने क्वेश्चन आंसर आपसे इसी तरह किए ताकि आपको पता चले कि कौन सी बात आप कह रहे हैं और वो बिजनेस में जाकर कहाँ इंटीग्रेट होगी और वो कंप्यूटर्स में जाकर कहाँ इंटीग्रेट होगी। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमने कवर की है वो है एक्सेल एक्सेस और HTML टैग्स। SQL क्यूरीज हमने कवर नहीं की हैं लेकिन हाँ हमने एक्सेल एक्सेस और HTML टैग्स कवर किए हैं, तो उनको प्लीज़ ज़रूर इस तरह ज़रूर पढ़कर आएगा कि अगर उनके बारे में भी कोई सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन हो तो आपसे हो सकता है पूछा जा सकता है। डायरेक्टली आपसे ज़ाहिर है प्रैक्टिकल नहीं है, कुछ करके दिखाने को तो नहीं कहेंगे लेकिन ऐसा कोई क्वेश्चन ज़रूर हो सकता है कि जिससे आपकी MS Excel की, एक्सेस की या HTML की थोड़ी बहुत लर्निंग जितनी भी क्लास में कवर हुई है वो डिस्कस्ड हो। इसके अलावा आपसे डॉक्यूमेंट राइटिंग भी आपको सिखाई गई, कुछ तो बिजनेस प्लान में देख ली जाएगी लेकिन हो सकता है कि MIS से रिलेटेड कोई छोटा मोटा डॉक्यूमेंट आपको पेपर में भी बनाने को कहा जाए, ठीक है। पेपर 50 मार्क्स का है, 50 मार्क्स में से 25 मार्क्स तो सीधे सीधे स्ट्रेट अवे क्वेश्चंस के, रट्टे वाले सवालों के, लेकिन 25% मार्क्स आपकी अपनी क्रिएटिविटी और आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग पर है, वो सिनेरियो बेस्ड है, ठीक है। तो इन दोनों के ब्लेंड के साथ आपका ये पेपर बनाया गया है। पेपर की जो कोर्स आउटलाइन की मैं बात कर रही हूँ, कोर्स आउटलाइन क्योंकि मैंने आखिर में थोड़ी सी अपडेट की है, इकरा के सवाल का जवाब ये है कि जब आप LMS खोलेंगी तो आपको कोर्स आउटलाइन एक दो नज़र आती हैं, एक कोर्स आउटलाइन आपको ये नज़र आती है और एक कोर्स आउटलाइन आपको ये नज़र आती है, पुरानी वाली है इसको आप इग्नोर कर दें,
क्योंकि जैसे ही ऑनलाइन टीचिंग शुरू हुई थी तो मैंने इस कोर्स आउटलाइन को फोकस किया था. ये बिल्कुल सेम ही है पहले वाली जैसी, लेकिन इसके अंदर कुछ टॉपिक्स एक्सक्लूडेड है. ठीक है, तो ये अपडेटेड कोर्स आउटलाइन ऑनलाइन मोड भी इसके साथ लिखा है फॉलोड ड्यूरिंग डिसम्बर 2020. ये वो कोर्स आउटलाइन है कि जो भेजी है एक्सटर्नल को भी, और इसी कोर्स आउटलाइन से वो समझेगा कि आपने कौन से टॉपिक्स क्लियर किए हैं. ठीक है, और ये सारे टॉपिक्स जो मैंने इसमें मेंशन किए हैं ये आपकी लॉर्डन वाली बुक में आपको मिल जाएंगे. अगर आपको मेरे पढ़ाने से अच्छा समझ आया तो वेरी गुड, वरना लॉर्डन की बुक खुद गो थ्रू करें, और नहीं तो किसी भी बुक से कन्फाइंड होने की जरूरत नहीं. सबसे अच्छा सॉल्यूशन तो ये कि आप टॉपिक कोर्स आउटलाइन से उठाएं और पढ़ें, इंटरनेट से पढ़ें डिफरेंट बुक से, ताकि आपका थोड़ा जहन बढ़े. लॉर्डन की बुक तो मैंने पढ़ा दी है, लेकिन और दूसरी बुक्स में क्या लिखा है, इंटरनेट पर क्या लिखा है, आप टॉपिक्स पर फोकस करें रादर देन कि आप पहले पेज से लेकर आखिरी पेज तक किसी बुक पे फोकस करें. ठीक है, दूसरी चीज ये हो गई. पेपर का वेटेज बेटा, चैप्टर्स का वेटेज, चैप्टर्स का वेटेज जितने भी हमने पढ़े हैं सेकेंड मिड के बाद, सेकेंड मिड के बाद सारे ही चैप्टर का इक्वलेंट वेटेज है, क्योंकि आपका सेकेंड मिड नहीं हुआ ना, तो जाहिर है सेकेंड मिड के कॉन्टेंट्स, फाइनल टर्म के कॉन्टेंट्स जो भी हमने इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस मैनेजमेंट से लेकर सारे ही चैप्टर्स आएंगे. ठीक है, इवन 20% आपका फर्स्ट मिड से भी आ सकता है, जो आपकी बेसिक्स ऑफ MIS है उससे रिलेटेड 20% एक या दो सवाल आ सकते हैं. बाकी आपका सारा का सारा जो है इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस मैनेजमेंट के बाद के जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे ही कवर्ड है, फॉर द रीजन कि आपका सेकंड मिड नहीं हुआ. तो समझे आपका सेकंड मिड भी होगा और आपका फाइनल भी होगा, दोनों मर्ज्ड होंगे. ठीक है, तो ये है मेरी कहने वाली बातें, और आप बताएं कि आपको क्या कोई चीज पूछनी है. तो ठीक है, तो ये सारी जो हमने बिजनेस प्लान की प्रेजेंटेशन वाली एक्टिविटी की है, ये भी फॉर श्योर आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी पेपर देने में, क्योंकि पेपर सिनेरियो बेस्ड ही है. तो जब वो आपसे किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में सवाल पूछा जाएगा तो आप अपने दिमाग से जवाब दे सकते हैं. थोड़ा सा तो आपका जहन इन दोनों एक्टिविटीज़ के बाद खुला होगा, और बाकी यही है कि आप बुक की तमाम टॉपिक्स जो कि कोर्स आउटलाइन के अंदर अवेलेबल है उनको ज़रूर पढ़ें, और स्पेशली तमाम सिनेरियोस को, तमाम केस स्टडीज़ को ज़रूर पढ़े. बुक में केस स्टडीज़ हैं, छोटे छोटे सिनेरियोज़ हैं, लॉन्ग केस स्टडी नहीं है ऐसे कि दो तीन पेज आपको पढ़ने पड़े, इतनी लॉन्ग नहीं डाली है, लेकिन हाँ छोटे छोटे सिनेरियो बेस्ड आपसे क्वेश्चन ज़रूर पूछे गए. तो किसी इन्वायरमेंट के अंदर आप कैसे जवाब देंगे वो इम्पॉर्टेंट है. और जाहिर है कि एक बहुत बड़ा ये भी पॉसिबिलिटी होती है कि ज़रूरी नहीं है कि जो पेपर आपका भेजा जा रहा है इंस्ट्रक्टर की तरफ से वही पेपर आए. कभी कभार पेपर मॉडरेट हो जाता है, एक्सटर्नल उसको थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर देता है, तो ये भी पॉसिबल है. इस पॉसिबिलिटी को जहन में रखिएगा, लेकिन जो भी पेपर आएगा वो इस कोर्स आउटलाइन से रिलेटेड ही आएगा. बेटा पूरी लॉर्डन की बुक में हर टॉपिक से रिलेटेड सिनेरियो है. ये जो बुक मैंने आपसे शेयर की हुई है ना लॉर्डन की, जाहिर है इकरा बुक के सिनेरियोज नहीं आ सकते. ऐसा सिनेरियो बेस्ड पेपर का फायदा नहीं होता कि वही सिनेरियो पेपर में लिखा है और वही मैं आपको वही बुक में लिखा है वही पेपर में दे दूं. इसका तो मतलब हो गया रट्टा ना, ये सिनेरियो का मकसद ही खत्म हो जाता है. सिनेरियो को समझने के लिए कि सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन किस तरह के होते हैं, आप MIS की बुक लॉर्डन वाली खोलें और उसके अंदर हर चैप्टर से रिलेटेड सिनेरियो मौजूद है. जो चैप्टर आप खोलेंगे, जो टॉपिक आप खोलेंगे, उस टॉपिक से रिलेटेड दो तीन सिनेरियो मिल जाएंगे. वो सिर्फ इसलिए रीड करने हैं कि आपको समझ में आए कि सिनेरियो किस तरह का हो सकता है और जवाब किस तरह देना है, लेकिन डेफिनेटली वो सेम सिनेरियो नहीं आएगा, क्योंकि वो फिर अगर वही सेम मुझे सिनेरियो देने हैं उन्हीं में से 10-12 में से देने हैं तो फिर सिनेरियो का फायदा नहीं है ना. तो बुक के सिनेरियोस पढ़ने का फायदा ये है, या इंटरनेट से कहीं से भी पढ़ें उसका फायदा ये कि आपको समझ में आएगा कि केस बेस्ड क्वेश्चंस कैसे होते हैं, केस स्टडी कैसे होती है, उसको रीड कैसे किया जाता है और उसमें से क्वेश्चंस के जवाब किस तरह निकाले जाते हैं. वो थोड़ा प्रैक्टिस से ही आपको आएगा. तो वो आपको उसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बुक के सिनेरियो जरूर पढ़ लें, लेकिन उसमें से कुछ नहीं आएगा, कोई नए सिनेरियो ही आ रहे होंगे. ठीक है जी, चलिए तो इसके साथ कंक्लूड करते हैं. थैंक यू ऑल. आई होप
आपने इंजॉय किया होगा MIS के कोर्स को और कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा. एंड ऑल माय बेस्ट विशेस एंड प्रेयर्स फॉर ऑल ऑफ यू फॉर द नेक्स्ट सेमेस्टर. ठीक है, स्टे हेल्दी, स्टे सेफ. अल्लाह हाफिज. थैंक यू मैम, अल्लाह हाफिज. ओके, अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज.